بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال الله تبارك وتعالى، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معزز حاضرين، ہر قسم کی تعریف، بڑائی اور بزرگی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے. اللہ رب العالمین نے اس وسیع و عریض کائنات کو، جس کا ادراک اور تصور کرنے سے ہماری ناقص عقلیں قاصر ہیں، ایسی کائنات اللہ رب العالمین نے بنائی، ایسی وسیع ایسی عریض کائنات کہ جس کا ادراک میری آپ کی تو کیا، دنیا کے بڑے سے بڑے سائنسدان، دنیا کے بڑے بڑے سائنٹسٹس، ان کی رسائی اور ان کی عقلیں بھی وہاں تک نہیں پہنچ پائی. جیسے یہ نقطہ میں اکثر بیان کرتا ہوں کہ تمام تر کوششوں کے باوجود، تمام تر اٹیمپٹس کے باوجود، تمام تر وسائل کو لگا دینے کے باوجود، اس پوری کائنات میں ہم لوگ اللہ رب العالمین کی وسیع و عریض کائنات میں اگر ڈسکور کر پائے ہیں تو صرف 4% آف دا یونیورس. آج تک دنیا نے اپنے تمام تر صلاحیتوں کو صرف کر کے، سارے کے سارے سائنسدان، نوبل لوریٹس اور بڑے بڑے فزکس کے ماہرین، سب کے سب مل کر تمام وسائل کو خرچ کرنے کے بعد، سب کچھ اپنی صلاحیتوں کو لگانے کے بعد، اللہ رب العالمین کی بنائی ہوئی جو یہ جو وسیع و عریض کائنات ہے، اس کا صرف 4% یا پھر 5% ڈسکور کر پائے. یہ بات میں ایسے ہی نہیں بتا رہا ہوں، یہ بات ایک بہت بڑی انٹرنیشنل کانفرنس کے اندر، جہاں پر بڑے بڑے سائنسدان موجود تھے، ان بڑے بڑے سائنسدانوں کی موجودگی میں ایک بہت بڑا سائنسدان جس کا نام ہے ڈاکٹر جیمس واٹسن، ان تمام سائنسدانوں کی موجودگی میں یہ اقرار کرتا ہے کہ ہم نے اللہ رب العالمین کی بنائی ہوئی کائنات کو، عالمین کو، اس نے تو اللہ رب العالمین نہیں کہا ہے، بلکہ یہ جو عالمین ہیں، اس میں سے صرف 4% کو آج تک، جتنی بھی بڑی کائنات ہے یہ دنیا، اس کے علاوہ جتنے بھی سیارے ہیں، جتنے بھی سٹارز ہیں، جتنے بھی سنز ہیں، جتنے بھی گیلیکسیز ہیں، جتنے ہیں، اس کا تصور فی الحال ہم نہیں کر سکتے. اتنا جو ڈسکور کیا گیا ہے، یہ بھی پورے 100% میں سے، پورے 100% کا کتنے پرسنٹ ہے؟ 4% ہے.
अल्लाह रब्बुल आलमीन की वो कायनात जो स्टिल अनडिस्कवर्ड है, जिसे अभी तक दरियाफ्त नहीं किया गया है, वो कितनी है? अभी 96% है जिसे अभी तक हम दरियाफ्त नहीं कर पाए, या फिर अगर हम अपनी तमाम सलाहियतें सर्फ भी करते हैं जिसे दरियाफ्त किया भी नहीं जा सकता, ऐसी कायनात। उस कायनात को बनाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अजीब व गरीब मखलूकात बनाई, मुझे आपको बनाया, जिन्नात को बनाया, फरिश्तों को बनाया, तमाम के तमाम एनिमल स्पीशीज को बनाया, तमाम के तमाम बर्ड स्पीशीज को बनाया। इतने अजीब व गरीब किस्म के साइंस के यहाँ पर स्टूडेंट्स मौजूद हैं, आपने अलग अलग फाइलम्स पढ़े हैं, वर्टिब्रेट्स के अलग हैं, इनवर्टिब्रेट्स के अलग हैं, वर्टिब्रेट्स के हैं तो फिर उसके अलग अलग फाइलम्स हैं, और हर फाइलम के अलग अलग जानवर हैं, और कितने स्पीशीज हैं, इतने अजीब व गरीब स्पीशीज, ऐसे अजीब व गरीब मखलूकात अल्लाह रब्बुल आलमीन के जिसका इंसानी अक्ल तसव्वुर नहीं कर सकती है, ऐसे इतने बढ़िया भी हैं कि जिनको समंदरों की गहराई ने अपने अंदर समो रखा है, तो इतने छोटे भी हैं कि इंसानी आंख उनका इदराक नहीं कर सकती है, लेकिन बराबर इन तमाम मखलूकात को अल्लाह रब्बुल आलमीन रिज्क रसानी कर रहा है, सब तक उनके रिज्क को अल्लाह रब्बुल आलमीन बराबर पहुंचा रहा है। कभी भी समंदर से खाने के शॉर्टेज की कंप्लेंट नहीं आई, कभी परिंदों ने खाने की शॉर्टेज की कंप्लेंट नहीं की, और हम सबको भी अल्लाह रब्बुल आलमीन बराबर रिज्क फराहम कर रहा है। सुभान अल्लाह। इन तमाम मखलूकात को बनाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सोचा कि इंसान को बनाया जाए, इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया। अच्छा, जब इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया तो उसे सोशल बीइंग के तौर पर बनाया, उसे एक माशरती मखलूक के तौर पर बनाया। इंसान एक सोशल बीइंग है, यानी इंसान अकेला जिंदगी नहीं गुजार सकता। जब से हम पैदा हुए हैं तब से लेकर हमारी जिंदगी मुख्तलिफ मराहिल से गुजर कर इस मरहले तक पहुंची है। आप देखें कि कौन से मरहले में हम अकेले जिंदगी गुजार सकते थे, नहीं, इंसान अकेला जिंदगी गुजार नहीं सकता। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को एक सोशल बीइंग करके बनाया, सोशल बीइंग यानी मुआशरे के दरमियान रहने वाला, जो अकेला जिंदगी गुजार नहीं सकता है, जो सबके बीच में रहकर जिंदगी गुजारेगा, जो अकेला अगर रह जाएगा तो दीवाना हो जाएगा, पागल हो जाएगा, और अपनी जरूरियात को भी पूरा नहीं कर सकता। इस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को एक सोशल बीइंग बनाया। इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्था व जअलनाकुम शुउबन व क़बाइल लितअारफू, हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत के जोड़े से पैदा किया है, आदम और हव्वा के जोड़े से हमने तुम्हें पैदा किया, लेकिन जब हमने तुम्हें पैदा किया तो हम तुम्हें ऐसे ही तने तनहा छोड़ सकते थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन को मालूम है कि तुम कौन सी मखलूक हो, तुम मुआशरे में रहने वाली मखलूक हो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वजअलनाकुम शुउबन व क़बाइल लितअारफू, हम सबको कुंभों में, कबीलों में, खानदानों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तकसीम कर दिया, ताकि हम आपस में एक दूसरे को पहचाने, और इंटरडिपेंडेंस के तहत, लॉ ऑफ इंटरडिपेंडेंस के तहत हम ये जिंदगी गुजारें, आपस में एक दूसरे की सहायता करते हुए, एक दूसरे का तआवुन करते हुए जिंदगी गुजारें, गिव एंड टेक का म्यूचुअल रिलेशनशिप जो दुनिया के अंदर है, इसके तहत हम जिंदगी गुजारें। ऐसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें एक मुआशरे का हिस्सा बनाया, एक मुआशरे का हिस्सा बनाया। अच्छा साहब, मुआशरे का हिस्सा जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों के पुरअमन बका के लिए, इंसानों के पुरअमन जिंदगी गुजारने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुआशरती निज़ाम बनाया। मुआशरती निज़ाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया, यानी ये इंसान अगर मुआशरे में रहेंगे और कोई निज़ाम नहीं होगा, कोई कानून नहीं होगा, तब तो जंगल राज हो जाएगा, तब तो ये कत्ल गारतगिरी करने लगेंगे, जिस तरह से जिन्नों ने कहा था, जिस तरह से फरिश्तों ने कहा था कि ये तो कत्ल गारतगिरी करेंगे, ये तो खून बहा बैठेंगे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों को एक मुआशरती निज़ाम के तहत पैदा तो किया, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बाकायदा एक निज़ाम दिया मुआशरे में रहने का, एक सिस्टम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया, और हर दौर में उस सिस्टम को नाफिज करने की जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने अंबिया को दी। अंबिया को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भेजा और बताया कि ये जो मुआशरे, ये जो इंसान है जो मुआशरे में ही रह सकता है, इनके लिए जिस मुआशरे में वो इंसान रहेगा उसकी क्या की जाए, उसकी इस्लाह की जाए, बेहतरीन निज़ाम इन्हें फराहम किया जाए। तो अंबिया आए और अंबिया ने क्या किया, यही किया। बहुत ज़्यादा बात मुश्किल होने लगे, समझो ज़रा, फसी ज़बान में होने लगे, अच्छी ज़बान में होने लगे, तो लोगों की आंखें बुझनी शुरू हो जाती हैं। जब ज़रा डाइवर्ट कर को माइंड, जब ज़रा हमारे बीजापुर के अंदाज में
या फिर जवारी कह लीजिए, जब बातें शुरू होंगी तब लोग जरा हाँ ये जरा हमारा है। बिल्कुल, अब मैं देख रहा हूँ कि जब से मैंने खिताब शुरू किया है तो मैंने असल में बात तो बड़ी अहम ही कर रहा हूँ, बहुत ही ज़रूरी बात और तमहीद बहुत ही मजबूत और सही तमहीद मैं बांध रहा हूँ, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे लोग यहाँ पर थोड़ा वाइड जा रहे हैं। लेकिन अब आइए वापस, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि आपके अंदाज में और आपकी ज़बान में आप तक बातें पहुँचाने की कोशिश करूँ इंशाल्लाह। तो इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमको मुआशरे में पैदा किया और मुआशरे के अंदर रहने के लिए उसूल और कवानीन दिए, और कवानीन का निफाज करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसे भेजा? अंबिया को भेजा। अब नबी आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, खास तौर से मेरे और आपके नबी जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, और आपका नाम जितनी मरतबा इस दर्स के अंदर आएगा हम सब लोग बिना किसी कंजूसी के अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर दरूद भेजेंगे, ठीक है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मबऊस फरमाया। और आपको मालूम है जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में मबऊस फरमाया, हाल क्या था? हाल ये था, अगर मैं टू कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट एक लाइन में अगर कहूँ, लोग बज़ाहिर इंसान रह गए थे, बज़ाहिर लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके आने से पहले लोग कैसे थे? बज़ाहिर एक्सटर्नली सिर्फ दिखने में इंसान रह गए थे, वरना इंसानियत की कोई रमक उनके अंदर बाकी नहीं थी। ऐसे में, ऐसे मुआशरे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, क्या हालत थी? हर तरह की बिगाड़, हर तरह के बिगाड़ का वो मुआशरा शिकार था। अकीदे की बदअकीदगी, अकीदे का खलल, अकीदे का बिगाड़, मुआशरती बिगाड़, मामलाती बिगाड़, इक्तसादी इकोनॉमिक बिगाड़, हर तरह से लूट खसोट, यानी इंसानों की शक्ल में गोया के जानवर रहा करते थे। ऐसे मुआशरे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, ऐसे मुआशरे में जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भेजा, जहां पर लोग एक दूसरे के खून के प्यासे, कबाइल आपस में एक दूसरे से लड़ रहे हैं, और कैसा लड़ रहे हैं? 40-40 साल तक लड़ रहे हैं, 50-50 साल से एक जंग चली हुई है। एक खानदान के लोग दूसरे खानदान को लोगों को मारते हैं, दूसरे खानदान के लोग बदले के अंदर इनके लोगों को मारते हैं, और ये सिलसिला, ये एक कभी ना खत्म होने वाला सिलसिला, 40-50 साल तक ये सिलसिला चल रहा है, सहाबा के दरमियान, औस और खजरज के दरमियान, मक्के के सहाबा इकराम के दरमियान, मदीने के सहाबा इकराम के साथ, यानी कंप्लीट बारबेरिक लाइफ, अनसिविलाइज्ड अनकल्चर्ड लोग जो बिल्कुल एक जंगल की सी जिंदगी गुजार रहे थे। खुद कुरान मजीद ने कहा, क्या कहा? अभी जो आयत मैंने आपके सामने पढ़ी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले, वह इन कानू मिन क़ब्ल लफी ज़लालिन मुबीन, ये लोग इससे पहले खुली हुई गुमराही में थे, खुली हुई गुमराही में पड़े हुए थे। ऐसे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, अल्लाह की कलाम की तिलावत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, अल्लाह के कलाम की तरवीज व इशाअत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, लोगों का तज़किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, और लोगों को किताब व हिकमत की तालीम दी, उन लोगों के बारे में जिनके बारे में कुरान मजीद ने कहा व इन कानू मिन क़ब्ल लफी ज़लालिन मुबीन, ये लोग खुली गुमराही में थे। आज उन्हीं लोगों को हम रज़ियल्लाहु अन्हु के नाम से जानते हैं, उन्हीं लोगों को जिनके जिनके बारे में कुरान ने क्या कहा, वह इन कानू मिन क़ब्ल लफी ज़लालिन मुबीन, जो लोग जिंदा जानवर से गोश्त निकाल लिया करते थे। गोश्त खाना का क्या करते हैं, हमें बाजार से जाकर ज़बह किए सो जानवर का गोश्त लगाते हैं, लेकिन अगर उन लोगों को गोश्त खाना होता तो जिंदा जानवर से गोश्त निकाल लेते। रिश्तों की कोई तमीज़ नहीं, हलाल और हराम की कोई तमीज़ नहीं, निकाह के मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें, मुख्तलिफ किस्म के निकाह उन लोगों ने राइज कर दिए थे। यानी एक बच्चा जब पैदा होता ये पहचानना मुश्किल हो जाता था कि उसका बाप कौन है। वो जो औरत होती जिसके सर उस बच्चे को मूंड देती वही उसका बाप कहलाता, इस तरह का मामला था। ऐसी दरिंदगी, बिल्कुल जानवरों की सी जिंदगी गुजारी जाती थी। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए। आज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद वो इनकलाब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस समाज में बर्पा किया है कि आज मुझे और आपको अगर ईमान लाना है तो कैसा ईमान लाएंगे? उन्हीं के जैसे लाएंगे जो पहले ऐसे थे, बाद में कैसे बने? रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, जिनसे अल्लाह राजी हुआ और जो अल्लाह से राजी हुए, ऐसे लोग बन गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो ये इनकलाब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्पा किया। और आज मेरे भाइयों, आज के इस तकरीर का उनवान क्या है? इस्लाह मुआशरा है, इस्लाह मुआशरा। हम जिस मुआशरे में रहते हैं, हमें भी जरूरत इस बात की है कि इस मुआशरे की हम इस्लाह करें।
चाहते हुए न चाहते हुए, मानो या ना मानो, ये जो मुआशरा जिसके अंदर मैं और आप जिंदगी गुजार रहे हैं, इसके अंदर भी जानवरों की सी खसलतें, जानवरों की सी सिफात, जंगल राज और इस तरह की बहुत सारी चीजें सरायत कर चुकी हैं। आज हमें वापस इस मुआशरे को उस मुआशरे की लाइंस पर कायम करना पड़ेगा। किस मुआशरे की लाइन पर? पैटर्न पर। कौन सा मुआशरा? जिसे हम मदनी मुआशरा कहते हैं। कौन सा मुआशरा? मदनी मुआशरा, जिस मुआशरे को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया। सुभान अल्लाह, क्या मुआशरा कायम किया! अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए जहां पर लोग दस्तो गरेबान थे, एक दूसरे के खून के पैसे थे, एक दूसरे को मारने का, एक दूसरे को लूटने का, कटने और काटने का बहाना ढूंढते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, कैसे कुर्बानियां उन्होंने दी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और क्या इनकलाब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्पा किया होगा। وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, कुरान कहता है कि वो आपस में जो कल तक एक दूसरे के खून के पैसे थे, कुरान कहता है कि वो एक दूसरे पर आपस में तरजीह देने लगे, एक दूसरे को आपस पर तरजीह देने लगे, यहां तक कि खुद नुकसान में आ जाते, खुद तकलीफ में मुबतला होते, लेकिन अपने भाई को तकलीफ में मुबतला होता देख नहीं सकते थे। ऐसा एक मुआशरा जिसकी बुनियाद उल्फत पर, मोहब्बत पर, मुआखात पर, मवद्दत पर, राफत पर, रहमत पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की, क्या मुआशरा है! सुभानअल्लाह। याद रखे मेरे भाइयों, अगर हम चाहते हैं कि ये मुआशरा जिसके अंदर मैं और आप जिंदगी गुजारते हैं, इसके अंदर अमन हो, इसके अंदर शांति हो, इसके अंदर पीस हो, इसके अंदर ट्रैंक्विलिटी हो, इसके अंदर इस्लामी अकदार की पासदारी हो, इसके अंदर इंसानी अकदार की पासदारी हो, हम बज़ाहिर नहीं बल्कि बातिन से भी इंसान हो, तो हमें चाहिए कि हमारे मुआशरे को उस मुआशरे जैसा बनाएं। किस मुआशरे जैसा बनाएं? जैसा मुआशरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया था। याद रखें, तभी जाकर हमारे घरों में सुकून आएगा, तभी जाकर हमारी गली मोहल्लों में सुकून आएगा, तभी हमारी मस्जिदों में सुकून आएगा, तभी हमारे वर्क प्लेस में जहां पर हम काम करते हैं वहां सुकून आएगा, इत्मीनान आएगा, जब हम हमारे मुआशरे को कैसा मुआशरा बनाएंगे? उस मुआशरे के जैसा बनाएंगे। किस मुआशरे के जैसा? जिस मुआशरे को मेरे और आपके दिलों की धड़कन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया था, वही की रोशनी में, वही की रोशनी में जिस मुआशरे को कायम किया। जैसा घर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाया था, आज अगर हम वैसा घर बनाएंगे जैसे गली मोहल्ले तब हुआ करते थे, आज हमारे गली मोहल्ले वैसे होंगे, जैसे दोस्ती तब हुआ करती थी, आज हमारी दोस्तियां वैसे होंगे, जैसे एम्प्लॉयर्स तब हुआ करते थे वैसे एम्प्लॉयर्स अगर आज होंगे, जैसे एम्प्लॉयज तब हुआ करते थे वैसे एम्प्लॉयज आज होंगे, जैसे हाकिम तब हुआ करते थे वैसे जब वैसे हाकिम अगर आज होंगे, जैसी रियाया तब हुआ करती थी वैसी रियाया अगर आज होगी, तब आप देखेंगे कि ये मुआशरा अमन का गहवारा बन जाएगा, अमन का गहवारा। सुभानअल्लाह, हमारे लिए वो मुआशरा क्या है? काबिले नमूना है, काबिले तकलीद है, काबिले इत्तबा। वरना तो आज आप देखते हैं दुनिया के अंदर मुख्तलिफ मुआशरे हैं कि नहीं, अलग अलग मुआशरे हैं। बज़ाहिर उन मुआशरों की आपको चकाचौंध नज़र आएगी, बज़ाहिर वो मुआशरे बड़े हरे भरे नज़र आएंगे, उनको चकाचौंध नज़र आएगी, बहुत ज़्यादा रोशनी के मीनारे आपको नज़र आएंगे, लेकिन ऊपर से तो ये खूब रू नज़र आएंगे, लेकिन अंदर से बातिन में तारीख तर हैं ये मुआशरे। कौन सा मुआशरा? वेस्टर्न मुआशरा, डेवलप्ड मुआशरा है साहब। कितना डेवलप्ड मुआशरा है, किस कदर डेवलप्ड मुआशरा, बहुत कामयाब हो गए हैं हर एतबार से, इक्तजादी तौर पर, साइंस के एतबार से, टेक्नोलॉजी के एतबार से, इकोनॉमिक्स के अंदर, हर मैदान में, लिटरेचर के अंदर, किस चीज में वो लोग पीछे हैं, बहुत आगे हैं। क्या मुआशरा है! वाह वाह, क्या मुआशरा है! इस मुआशरे के पीछे हम लगे, ए वो वेस्टर्न मुआशरा है, उसी के लाइन्स के ऊपर यहां पर भी बहुत सारे मुआशरे बनाए गए। इंडियन मुआशरा बना उसी के लाइंस पर, उसी के पैटर्न पर, एलीट मुआशरा, हाई प्रोफाइल सोसाइटीज, जहां पर पूरा गंदगी भरी हुई है, ऊपर से आपको लाइटिंग नजर आएगी, ऊपर से आपको चकाचौंध नजर आएगी, उस चकाचौंध को देखकर अपनी आंखें चुंदियाने की जरूरत नहीं है, वो अंदर से सड़ा हुआ मुआशरा है। अगर हम उस मुआशरे की तकलीद करेंगे खुद सड़ जाएंगे, उस मुआशरे की तकलीद नहीं करेंगे हम। कौन? हाई प्रोफाइल सोसाइटी, एलीट सोसाइटी, शैंपेन का ग्लास हाथ में, वो मॉडर्नाइज्ड सोसाइटी है, लिबरल्स हैं, लिबरल्स, मॉडर्नाइज्ड सोसाइटी। मीट माय वाइफ कर को बीवी का हाथ एक लेके हाथ में देने का, मीट माय वाइफ, बीवी का हाथ उसके हाथ में, मे आई हैव द प्लेजर ऑफ डांस विथ यू मैम कहता हूँ, उसे बाद में बीवी उसे देने का, उन्हें उसके साथ डांस करता, उन्हें उसकी बीवी के लिए डांस करता। ये सोसाइटी, ये सोसाइटी हमारे लिए काबिले तकलीद है,
ऐसी सोसाइटी पर थू है, ऐसी सोसाइटी पर लानत है, क्योंकि हमारे पास तो नमूना मौजूद है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना मौजूद है, हमारे नबी ने हमें बताया है कि मुआशरा कैसा हो, मुआशरा कैसा हो। सुभान अल्लाह। तो चलिए बचे हुए वक्त में जो बातें किताब व सुन्नत की रोशनी में आती जाएंगी मैं आपको बताऊंगा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मुआशरा कायम किया वो कैसा मुआशरा था। ठीक है, आप बगौर समाप्त करें चीज़ों को। ठीक है, बहुत सारी बातें तो आपके इल्म में वैसे भी होंगी, लेकिन वज़क्किर फ़इन्ना ज़िक्रा तन्फ़उल मुमिनीन, आप नसीहत करते रहिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि नसीहत करना, याद दिलाना, रिमाइंड करना लोगों को फ़ायदा पहुँचाता है। तो हम लोग ताक रातों की इन मजलिसों में जमा ही इसीलिए होते हैं कि हम याद दहानी करें वो इस्लामी तालीमात जो हमने सुनी हैं, पढ़ी हैं, पढ़ाई हैं, लेकिन गोया के उस पर हमारा अमल नहीं है, जंग आलूदा हो चुकी हैं। तो इन मजलिसों में, इन महफिलों में हुसूल इल्म की खातिर हम जमा होंगे, नेक नियति के साथ जमा होंगे, अपनी ज़िंदगी में तब्दीली लाने की नीयत से जमा होंगे, वरना सिर्फ महजूज होने के लिए, सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पसेस के लिए नहीं। अब से यहाँ पर मैं बातें बताऊँगा, हर कोई अमल की नीयत से सुनेगा, अपनी ज़िंदगी में तब्दीली लाने के लिए सुनेगा, अपनी ज़िंदगी में हम बदलाव लाएंगे, तब्दीली लाएंगे, इस नीयत के साथ हम सुनेंगे। और ये रमज़ान मुबारक का महीना आता ही इसीलिए है कि हमें सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन की दावत दे, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी की दावत दे, हम मुहासबे नफ्स में जाएं, अपने गरेबान को टटोलें कि मेरे अंदर क्या खामियां हैं, मेरे घर में क्या खामियां हैं, जिस मुआशरे में मैं रहता हूं वहां पर मैं किन कोताहियों का और किन खामियों का शिकार हूं। अगर वो खामियां आपकी किताब व सुन्नत उन्हें एड्रेस करता है, उसी पल रमज़ान की इन मुकद्दस रातों में हम रेजोल्यूशन पास करेंगे कि इस रमज़ान से मैं जो टेक अवे मेरा है कि मैं इन तमाम बुराइयों से पाक होकर रमज़ान के बाहर जाऊंगा और मेरी बकिया ज़िंदगी उन्हीं लाइंस पर गुजारूंगा। इस नीयत के साथ सुनेंगे इंशाल्लाह। तो चलिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुआशरे का क़याम किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुआशरे का क़याम किया, एक सालेह मुआशरे का क़याम किया, बेहतरीन मुआशरे का क़याम किया। सुभान अल्लाह। उस मुआशरे का जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम किया तो सबसे पहले क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया उस मुआशरे में, इस्लाह की सबसे पहली चीज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या की। थोड़ा इंटरैक्टिव भी रखते हैं चीजों को, नहीं तो नींद आते हैं। और जो सोने की कोशिश कर रहे होंगे, मेरे बहुत सारे नौजवान साथी हैं यहाँ पर, बड़ों की तो बात नहीं कर रहा, अदब के खिलाफ हो जाएगा, लेकिन मेरे बहुत सारे नौजवान साथी बैठे हैं और मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स बैठे हैं यहाँ पे। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, बहुत सारे नौजवान साथी हैं। अगर मैं आपकी पलकें भारी होता हुआ मैंने देखा तो मैं आपको सवाल पूछ बैठूंगा, ये हम बयान को आज सुच गलत करे दिस्ता, ये सब मालूम रहता था तो आते तेज नहीं है इस तरह का, नहीं अब ऐसा से है हमारे पास। ठीक है, तो बातें आप गौर से सुने इंशाल्लाह। तो पलकें भारी होने ना दें, मतलब पलकें अगर भारी हो जाएंगी तो बोलने वाले की भी पलकें भारी होने लग जाएंगी। ठीक है, तो गौर से चीज़ों को समाप्त करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस मुआशरे को कायम किया था, सबसे पहले जो इस्लाह के लिए जो कदम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठाया वो था अकीदे की इस्लाह। ये रकले को पूरा बासन ऐसा च, ये गंदगी रकले को अकीदे की, तुम्हें क्या होना से इस्लाह करो, वो मुआशरा इस्लाह वाला मुआशरा हो ही नहीं सकता, वो मुआशरा सालेह मुआशरा हो ही नहीं सकता जब तक के अकीदे की गंदगी मौजूद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, आते ही रोज़े अव्वल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, रोज़े अव्वल डे वन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ऐलान कर दिया कि अकीदे की इस्लाह जरूरी है। कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, तुम लोग 360 बुतों की पुजारी क्यों ना हो, लेकिन अगर तुम एक सालेह मुआशरा चाहते हो तो इस बुतों की गंदगी से अपने आप को पाक करो, अकीदे के खलल से अपने आप को दूर करो, अकीदे को पाक करो और सबको हटाकर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ यकसू हो जाओ, अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपना माबूद बरहक बनाओ, तमाम के तमाम अकीदे के खलल से, अकीदे के बिगाड़ से अपने आप को पाक करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े अव्वल सहाबा इकराम की जिंदगी में यह काम किया है। आते ही सहाबा इकराम के जाहिर पर, सहाबा इकराम के कपड़ों पर, सहाबा इकराम की दूसरी बुराइयों के ऊपर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम नहीं किया, बल्कि सबसे पहला जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम किया है वो अकीदे की इस्लाह का काम है मेरे भाइयों। और ऑन प्रायोरिटी बेसिस, याद रखें प्रायोरिटी, तरजीही तौर पर अगर हम चाहते हैं कि मुआशरे की इस्लाह करें, अगर हम चाहते हैं कि हमारे घरों की इस्लाह करें, तो तरजीही एतबार से सबसे पहले हमें अपने अकायद को दुरुस्त करना पड़ेगा। बहुत सारे मेरे भाई हैं यहाँ पर, आज मेरा खिताब उन भाइयों से है, मेरे भाई आज आज इस मस्जिद में आप आए हैं तो आपको ये दावत दी जा रही है कि हम सब मिलकर अपने अकीदों की इस्लाह करें। सबसे अहम दीन के अंदर वही है, वो पूरी अब
मुआशरे का मामला ऐसा हो गया है, वो गंदगी हौच रखने का हो अकीदे की, किसके अंदर क्या गंदगी है वो हौच, अब इत्तेहाद करने का, सब जन एक स्टेज पर बैठने का, सब जन एक स्टेज पर इत्तेहाद, हाथा उठा छूने का, सबके अकीदों के साथ हाथा, हम सब साथ हैं, तहसबहुम जमीअन व कुलूबहुम शत्ता, तुम दिख तो आपस में एक रहे हो लेकिन तुम्हारे दिल आपस में एक नहीं है। अकीदे की इस्लाह के बगैर मुआशरे के अंदर इत्तेहाद मुमकिन नहीं है। अकीदे के पीछे हमें लगना, अकीदे को इस्लाह कर, अकीदे को दुरुस्त। बहुत सारे लोगों जमातें बहुत सारे लोगों ने कायम की, बहुत सारे लोगों ने जमातें बनाई, जमात क्या सब नहीं, ये जमात का मकसद क्या होगा, ये जमात का हुकूमत कायम करना, इस जमात का मकसद हुकूमत इलाही का कियाम होगा, इसके लिए उम्मत मुस्लिमा को इत्तेहाद की दावत दी जाएगी, उम्मत मुस्लिमा को एक प्लेटफॉर्म पर जमा किया जाएगा। कैसे जमा किया जाएगा, उनके अकीदों के खलल के साथ, उनके अकीदों के बिगाड़ के साथ, चाहे वो किसी बुत का परस्तार क्यों ना हो, चाहे वो किसी कब्र का पुजारी क्यों ना हो, चाहे वो कैसी ही खतरनाक बदअकीदगी का शिकार क्यों ना हो, चाहे वो हदीस का मुनकिर क्यों ना हो, चाहे वो कुरान मजीद की तावील गलत सलत करने वाला क्यों ना हो, चाहे वो सहाबा इकराम के मामले में खतरनाक अकायद और नजरियात का हामिल क्यों ना हो, आओ हमारे पास आओ, हमारे स्टेज पर आओ, सब जन हमारे स्टेज पर आओ, हमें इत्तेहाद करेंगे, हमें इत्तेहाद करेंगे, क्यों, ऑल फॉर व्हाट, हम चाहते हैं कि इत्तेहाद का मुजाहरा करके एक हुकूमत कायम की जाए। नहीं, ये सब गलत लाइंस पे हो रहा है मेरे भाई, पूरी सड़न को, पूरे इन्फेक्शन को, पूरी गंदगी को ऐसे ही रख कर ऊपर लपट कर स्प्रे मारे तो इन्फेक्शन ठीक नहीं होता। हमारे पास डॉक्टर्स भी मौजूद हैं यहाँ पे, होता क्या साहब, नहीं होता, उसे बाकायदा उसका कॉज ट्रीट करना पड़ेगा, नहीं पूरी तरह से उसे ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहली जो दावत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी वो कही कि अकीदे की इस्लाह की, अकीदे की इस्लाह की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अंबिया ने सबसे पहली दावत अपने घर में इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, या अबती, ऐ मेरे प्यारे अब्बा, आप उस चीज की क्यों इबादत करते हैं, या अबती इन्नी कद जाअनी, मेरे पास अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से वो इल्म आया है, मालम याती का, जो आपके पास नहीं आया है, फत्तबिअनी अहदिका सिरातन सविया, आप मेरी इत्तबा कीजिए, मैं आपको सीधा रास्ता दिखाऊंगा, ऐ मेरे प्यारे अब्बा, ऐ मेरे प्यारे अब्बा, या अबती लिमा तअबुदु शैतान, आप शैतान की परस्तिश क्यों करते हैं, इन शैतान कान लिर्रहमान असिया, शैतान तो रहमान का नाफरमान है, या अबती, ऐ मेरे प्यारे अब्बा, मैं आपको अजाब में मुब्तला होता नहीं देख सकता, या अबती इन्नी अखाफु अन यमस्सकम अदाबुम मिनर रहमानी फतकून लिश्शैतानी वलिया, ऐ मेरे अब्बा, मैं आपको अजाब में गिरफ्तार होता हुआ नहीं देख सकता, आप अगर अजाब में गिरफ्तार हो जाएंगे आप शैतान के साथी बन जाएंगे, शैतान के दोस्त बन जाएंगे, मैं आपको अजाब में मुब्तला होता हुआ नहीं देख सकता। ये अंबिया की दावत है, हजरत इब्राहिम की दावत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया बेटी फातिमा को, फातिमा आओ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया अपनी फूफी सफिया रजी अल्लाह तआला अन्हा को बुलाया और खानदान के दूसरे मुअज्जजीन को बुलाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर तुम चाहते हो कि आखिरत के एतबार से कामयाब हो तो तुम्हें यही कलिमा पढ़ना पड़ेगा, वरना कल कयामत के दिन में तुम्हारे किसी काम नहीं आ सकता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्लियरली कह दिया अकाइद की इस्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकीदे की इस्लाह फरमाई। सबसे पहले हजरत मुआज़ रजी अल्लाह तआला अन्हु, मुआज़ रजी अल्लाह, मुआज़ इब्ने जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु मालूम, बहुत मशहूर सहाबी हैं, कितने मशहूर सहाबी हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा या मुआज़ इन्नी लउहिब्बुक, और याद रखो जरा तेजी तेजी में बातें रुक को उस पर और खोले तो मजा आता था, लेकिन तेजी से गुजरना पड़ेगा। हजरत मुआज़ रजी अल्लाह तआला वो सहाबी हैं जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, और ये इससे बड़ी कोई सनद नहीं हो सकती, इससे बड़ी कोई सर्टिफिकेट नहीं हो सकती। आदमी डिग्रीज हासिल करता है, नहीं मैं हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से, यूनिवर्सिटी ऑफ कोलंबिया से, मैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से, वहाँ से ग्रेजुएट हूँ, वहाँ से मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, इतनी सारी डिग्रीज हैं, बहुत बहुत, इससे बड़ी क्या डिग्री हो सकती है भाई, आसमान के नीचे और जमीन से, जमीन के ऊपर इससे बड़ी कोई डिग्री नहीं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को कहा हो या मुआज़ इन्नी लुहिब, ऐ मुआज़ मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, ऐ मुआज़ मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, कितनी बड़ी बात है, ये सहाबी तुझसे मैं मोहब्बत, कौन मोहब्बत कर रहे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत कर, क्या शख्सियत होंगे, इसीलिए सहाबा इकराम के लिए कट मरने को जी चाहता है, ये वो शख्सियत हैं, इसीलिए खून उबल पड़ता है जब कोई सहाबा की शान में गुस्ताखी करता है, ये वो है। और कयामत की सुबह तक एक तबका, एक जमात और एक ताइफा रहेगा जो सहाबा इकराम का दिफा करता रहेगा, ये वो लोग हैं जिनके ईमान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे ईमान का मेयार बनाया, हमारे ईमान की कसौटी
सहाबा इकराम के ईमान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया, वो लोग हैं सुभान अल्लाह। हजरत मुआज़ इब्ने जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेज रहे हैं, अमीर बनाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेज रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं फल यकुन अव्वल मा तदउहुम अन युवहिदुल्लाह इलैह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं फल यकुन अव्वल मा तदउहुम इलैह अन युवहिदुल्लाह। ऐ मुआज़ तुम उस कबीले को जाओ, अहले किताब के पास तुम जा रहे हो, उस मुआशरे के अंदर तुम जा रहे हो, तो फल यकुन अव्वल मा तदउहुम इलैह अन युवहिदुल्लाह, तुम्हारी सबसे पहली दावत अल्लाह की तौहीद हो, कि वो अल्लाह की तौहीद कायम करे। अय्युहिदुल्लाह, अल्लाह की तौहीद, तौहीद कई में, अल्लाह की ज़ात में, तौहीद कई में, अल्लाह की रुबूबियत में, तौहीद कई में, अल्लाह के नामों में, तौहीद कई में, अल्लाह के सिफात में, तौहीद अल्लाह रब्बुल आलमीन के हर सिफत में, हलाल और हराम में तौहीद, अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस चीज़ को हलाल करता है वही चीज़ हमारे लिए हलाल, अल्लाह के अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस चीज़ को हराम करता है वही चीज़ हमारे लिए हराम, और अल्लाह के तमाम नाम, अल्लाह के तमाम सिफात सब में अल्लाह रब्बुल आलमीन मुनफरिद है, अल्लाह का कोई साथी नहीं, अल्लाह का कोई हमसर नहीं। ये सबसे युवाहिदू, आज हमारे मुआशरे में तौहीद और अकीदा शिर्क, जो शिर्क का अकीदा है, लोगों ने शिर्क के अकीदे से पल्ला झाड़ने के लिए शिर्क की खुद साख्ता क्या बनाई, डेफिनेशंस बनाई, अपना डेफिनेशन शिर्क के, तो ये इसके अलावा क्या भी शिर्क नहीं, अजीबोगरीब शिर्क की क्या बनाए, डेफिनेशन बनाए अपना, ताकि खुद को शिर्क से बरी साबित कर सकें। वरना उम्मत के अंदर अगर देखा जाए वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाही इल्ला वहुम मुशरिकून, आज अक्सर लोगों का मामला यह है कि वो अल्लाह पर ईमान का दावा तो करते हैं लेकिन इल्ला वहुम मुशरिकून, लेकिन उनके अकायद के अंदर शिर्क सरायत कर चुका है, शिर्क दाखिल हो चुका है। ऐसे लोग हैं हमारे पास, अजीबोगरीब मामला, खतरनाक शिर्किया अफाल, कुफरिया अफाल। जब आप उनको जाएं दावत तबलीग का काम करें, दावत तौहीद की तरफ बुलाएं, वो लोग अपने आप को अपने अकायद के अंदर खलल को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। वो आपको ये कहेंगे कि आप क्या हमें तौहीद की पट्टी पढ़ा रहे हैं, क्या तौहीद की दावत दे रहे हैं, इस उम्मत में तो शिर्क का खतरा है ही नहीं, इस उम्मत में तो शिर्क का खतरा है ही नहीं, इसकी हमने बराबर बहुत डिटेल में खबर ली है अपनी फातिमा मस्जिद के खिताब के अंदर, शिर्क का खतरा नहीं है उम्मत, अल्लाह अकबर, शिर्क का खतरा नहीं। एक बहुत ही खतरनाक मुगालता, गरचे हदीस से इन लोगों ने दलील लेने की कोशिश की है, लेकिन हदीस को अगर अपनी अकल पर आदमी समझने जाएगा तो ऐसे ही मुगालते करेगा, ऐसे ही ठोकरें खाएगा। खतरनाक मामला, अकीदों का मामला, अकीदे का बिगाड़ हर तरह का। लेकिन हमारे पास मुशरिक कौन है, वो हिंदुओं की, नहीं तो वो क्रिश्चियंस, नहीं तो वो जूस, उन्हों मुशरिक, उन्हों मुशरिक, उन्हें मुशरिक, उन्हें मुशरिक, क्योंकि उन्हें गैर मुस्लिम है। मैं मुशरिक नहीं हो सकता, मैं मुशरिक कि मेरा नाम अब्दुर्रहमान है, मेरा नाम अब्दुर्रहीम है, मेरा नाम मुसलमानों वाला नाम है, मैं मुशरिक नहीं हो सकता। आज ऐसा लगता है उम्मत को देखने से कि महज मुसलमान नाम रख लेने से एक आदमी अपने आप को शिर्क से बरी पाता है, शिर्क से बरी समझता है, ऐसा मामला हमारा हो गया है, अल्लाह अकबर। इसीलिए हाल ही ने कहा था, अपने वशार सुने हैं मैंने किसी दर्स में बताया था, करें गैर गर बुत की पूजा तो काफिर, करें गैर गर बुत की पूजा तो काफिर, जो ठहराएं बेटा खुदा का तो काफिर, गिरे आग पर बहरे सजदा तो काफिर, कवाकिब में माने करिश्मा तो काफिर, मगर मोमिनों पे कुशादा है राहें, परस्तिश करें शौक से जिसकी चाहें, मज़ारों पे जा जा के नजरें चढ़ाएं, शहीदों से जा जा के मांगे दुआएं, न तो और नबी को जो चाहें खुदा कर दिखाएं, इमामों का रुतबा नबी से बढ़ाएं, न तौहीद में कुछ खलल इससे आए, न इस्लाम बिगड़े न ईमान जाए, न तौहीद में कुछ खलल इससे आए, न इस्लाम बिगड़े न ईमान जाए। ये हमारे अपने मुसलमान भाइयों का ये हाल। तो अगर हम चाहते हैं मेरे भाई कि हम एक सालेह मुआशरे को कायम करें, एक सालेह मुआशरे का क़याम करें, तो सबसे पहले अकीदे तौहीद को नाफिस करने की कोशिश की जाएगी, जो अंबिया इकराम का मिशन था, जो सहाबा इकराम का मिशन था, जिसकी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी, और अंबिया इकराम को अल्लाह रब्बुल आलमीन अन अबुदुल्लाह वजतनिबुत तागूत के तहत हमारे मुआशरे के अंदर तौहीद का काम हमें करना चाहिए, अगर हम चाहते हैं कि हमारा मुआशरा वो मुआशरा बने और हमारे मुआशरे के अंदर अमन आए। अल्लज़ीन आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म उलाइका लहुमुल अमन वहुम मुहतदून, जो लोग ईमान लाए और अपने ईमान के साथ उन्होंने मिलावट नहीं की, जुल्म की मिलावट नहीं की, ऐसे ही लोग अमन पाने वाले हैं। उलाइका लहुमुल अमन, यही लोग हैं जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन अमन अता करने वाला है। वहुम मुहतदून, यही लोग हैं जो हिदायत याफ्ता होने वाले हैं। और जुल्म का मतलब क्या है, जुल्म बोले क्या, कौन बोलते हैं,
जिन लोग जो लोग ईमान लाए और अपने ईमान में उन्होंने जुल्म नहीं मिलाया, ऐसे लोगों के लिए, ऐसे मुआशरे को अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या देने वाला है? अमन देने वाला है, और ऐसे लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन हिदायत से सरफराज करने वाला है। अच्छा, तो इस आयत के अंदर जुल्म है तो क्या? कौन बोलेंगे? शिर्क। बिल्कुल, जुल्म बोले तो शिर्क। अच्छा, इसकी दलील कहां है? कुरान में एक दूसरे मकाम पर है। जुल्म कहते शिर्क कहां है? कुरान में एक दूसरे मकाम पर है, सूरे लुकमान, सूरे लुकमान में, या बुनैया ला तुशरिक बिल्ला इन्नश्शिर्क लज़ुल्म अज़ीम। ऐ मेरे बेटे, शिर्क मत कर, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारे मुआशरे में क्या हो, अमन कायम हो, तो हमें अपने अकायद की इस्लाह करते हुए शिर्क से दूर रहना है। ये सबसे पहली चीज। अच्छा साहब, अब आगे बढ़ते हैं, कान खोल को सुनो सब जने, ठीक है। पहले हमारे इस्लाह मुआशरा के लिए इस्लाह अकीदा जरूरी है। इस्लाह अकायद के बगैर इस्लाह मुआशरा का तसव्वुर मुहाल है, नामुमकिनात में से है। आप अकायद को वैसे ही रखकर अपने इस अपने मुआशरे की इस्लाह करना चाहेंगे, कभी हो नहीं सकता। दूसरी चीज, अच्छा, इस्लाह मुआशरा के लिए सबसे अहम और बुनियादी चीजों में से एक चीज क्या है? हमारा घर, पूरा मुआशरा, पूरी सोसाइटी क्या है? इन द अदर वर्ड्स, घर, खानदानों का मजमुआ ही तो सोसाइटी है। अगर हम चाहते हैं कि हमारा मुआशरा, हमारा मुआशरा और हमारी सोसाइटी की इस्लाह हो, सॉलेह मुआशरा बने, मदनी मुआशरा बने, तो क्या करना पड़ेगा? क्या करना पड़ेगा? हमारे अपने घरों की इस्लाह करनी पड़ेगी। घरों की इस्लाह करें, ऐसा घर बनाने की कोशिश करें जैसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर था। सुभानअल्लाह। वैसे तो ये अपने आप में एक टॉपिक है, इसके ऊपर किताबें लिखी गई हैं। घर कैसा होना चाहिए? घर कैसा होना चाहिए? सबसे पहले वल्लाहु जअला लकुम मिन बुयूतिकुम सकना, अल्लाह ने फरमाया। सबसे पहली क्वालिफिकेशन याद रखो घर की। घर की पहली क्वालिफिकेशन क्या बोलो? अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारे घरों को सुकून की जगह बनाया। जी, एवरी हाउस हैज टू क्वालिफाई दिस, ठीक है। ये पॉइंट हर घर के अंदर होना चाहिए। अगर हमारे घर के अंदर सुकून नहीं है, समझो हमारा घर घर कहलाने के लायक नहीं है, और ये वो घर नहीं है जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता है कि हो, ये वो घर नहीं है। हमारा घर क्या रहना? हमारा घर हमने सुकून देना। घर का मकसद क्या है? सकना, सुकून देना, ठीक है। घर से हमें सुकून मिलता हो, अच्छा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर, वो घर कैसे थे? इस सिलसिले में बहुत सारी बातें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में रहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में हैं तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा घर वाली हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा गया, कैफ़ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل في البيت اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ بتائیے کہ اللہ کے نبی گھر میں کیسے رہتے تھے ہم لوگ بھی گھر میں رہتے ہیں ہمارا معاملہ کیسا ہے گھروں کے اندر اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیسا معاملہ تھا ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل في البيت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں يكون في محنت اهله اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں جب ہوتے अपने घर वालियों का हाथ बिठाते थे, अपने घर वालियों का हाथ बिठाते थे अल्लाह के नबी से। ये अलग ही बोल छोड़े हुआ, ये सब ने होने काम आए हैं। कौन? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपसे बड़ा कोई हो सकता है अल्लाह की मखलूक में? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे? घर वालों का हाथ बिठाते थे। भाई हदीस बता रहा हूँ, कोई कहानी नहीं, हदीस में अल्लाह के नबी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा यकूनु फी मेहनती अहली ही, काम करते रहते थे अपनी बीवियों के साथ, काम करते रहते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुनकर हैरत हो रही है। हाँ, हमें वो एक मिसाली छो, और हो सकता है कि हम सब लोग इसके अंदर शामिल हो, मेरी भी इस्लाह, आपकी भी इस्लाह, सबकी इस्लाह की जरूरत। उन्हें एक लोटा उठा को इधर का उधर नहीं रखता, हाँ, एक ग्लास उठा को इधर का उधर नहीं रखता। घरों के अंदर इस तरह की मिसाल मशहूर होती है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनसे बड़ा की कोई है ही नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालियों के साथ काम करते थे, और जब वक्त नमाज होता खरज इलस्सला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम छोड़ कर घर को जाते, क्या नमाज को जाते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा है, ये तरीका है, ये सालेह मुआशरा। अगर मैं और आप अपने घर वालियों के साथ, घर वालों के साथ, माँ के साथ, बीवी के साथ, बहन के साथ काम करने लग जाएंगे, ये कॉन्सेप्ट नवा आया तो ये बीजापुर में ये कॉन्सेप्ट नहीं है हमारे। हाँ, अगर ये कॉन्सेप्ट अगर हमारे घरों में आए तो वो घर कितना खूबसूरत होगा। हाँ, क्या कर रहे हैं? नहीं, पका रहे हैं। हाँ, पका रहे हम, क्यों भाई? कोशिश कर सकते हैं, कुछ तो उसके अंदर हाथ बिठा ही सकते हैं। फिर दूसरी हदीस, वहीं पर दूसरी हदीस में,
कहा जाता है, एक ऐसे ही पूछा गया, मा काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्नाउ फिल बैत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में क्या करते थे। मां आयशा रजी अल्लाह तआला ना कहती हैं, काना बशरम मिनल बशर। देखो सहाबा का अकीदा, सहाबा का अकीदा इसीलिए लेना, क्या कहा हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ना, काना बशरम मिनल बशर, अल्लाह के नबी भी एक इंसान थे, अल्लाह के नबी एक इंसान थे। सहाबी, सहाबिया का अकीदा, और कितनी बड़ी सहाबिया, आलिमा फकीहा, इस उम्मत की सबसे बड़ी सहाबिया हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे करीब से जाने वाली कहती हैं, काना बशरम मिनल बशर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान थे। इसी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है। क्या अजीब गरीब मामला है, लोग अल्लाह के नबी को ना जाने क्या प्रूव करना चाहते हैं, क्या साबित करना चाहते हैं। अल्लाह के नबी की शान मुसल्लम है मेरे भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुसल्लम है। आप इंसानियत की शान है, इंसानियत की शान, इंसानियत के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज हैं। आपसे बड़ी बेहतरीन इंसानियत की मिसाल नहीं हो सकती। इतने एग्जेम्पलरी मुस्लिम, एग्जेम्पलरी मुस्लिम है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एग्जेम्पलरी ह्यूमन है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मिसाली मुसलमान, मिसाली इंसान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो कहा काना बशरम मिनल बशर, अल्लाह के नबी क्या करते थे, काना बशरम मिनल बशर यहलुबु शातहु व यफली थौबहु व यखदुमु नफ्सहु। क्या बोले मालूम, यहलुबु शातहु, अपनी बकरी का दूध निचोड़ते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, बकरी का दूध निचोड़ते थे, यफली थौबहु, और अपने कपड़ों को टाकते थे। कपड़ा क्या भी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कपड़ों को दुरुस्त करते थे, हमना इस्त्री कर देना, ठीक है हमना इस्त्री कर देना, घर में कुछ काम हमें नहीं करने वाले। यहलुबु शातहु व यफली थौबहु और व यखदुमु नफ्सहु, और अपनी काम अपे करते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यखदुमु नफ्सहु का मतलब अपनी खिदमत आप करते थे, क्या मतलब, अपने काम आप करते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारा पूरा पैटर्न ही अलग है, पूरा पैटर्न हमारे घरों का पूरा अलग। हमें भी चाहिए कि हम अपने काम खुद करें, अपने घर वालों का हाथ बिठाएं, ठीक है। इस सिलसिले में देखें घरों के अंदर कैसी मोहब्बत आएगी। ये है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा, ये तरीका हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। फिर सीरत की किताबें जब पढ़ेंगे, बुखारी मुस्लिम से खास तौर से सीरत के वाकयात और सीरत से ताल्लुक रखने वाली जो बातें आती हैं सुनन की किताबों में वगैरह, आदमी की अकल हैरत में पड़ जाती है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे थे। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और मसला, जंगे बदर के बारे में सुने आप, जंगे बदर तो आपने सुनी है, बहुत बारह सुनी है जंगे बदर का वाकया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे बदर को सहाबा के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, ऊंटांच नहीं, मालूम था नहीं आपको, दो घोड़े, पूरे लश्कर में दो घोड़े हैं, ऊंटों की कमी, इस कदर कमी थी ऊंटों की कि एक ऊंट पर तीन लोगों को सवार होना पड़ता था, एक ऊंट पर तीन लोगों को सवार होना पड़ता था। देखो हमारे नबी तो नबी हैं, ऐसा करेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी हैं तो आपको एक ऊँटनी दे दी जाए, एक मखसूस ऊँटनी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दी जाए, बाकी के सब जने तीन तीन जने हुएंगे तो है नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे माने नहीं, अल्लाह हो, ये हमारे नबी हैं। ये मुआशरा था, मदनी मुआशरा ये है, जहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी बुनियादें डाली हैं उस मुआशरे की, ये मदनी मुआशरा है। ये कौन सा मुआशरा है हमारा, शख्सियत परस्ती का मुआशरा। हाँ, शख्सियत परस्त, शख्सियतों के पीछे हम लोग, ये वो पीरा, ये हजरत, वो हजरत, वो मुल्ला, वो मौलाना, वो शेख, इनो उनका मामला अलग, उनका ट्रीटमेंट अलग हमारे मुआशरे के अंदर। और लोग पीछे पीछे जाते हैं, लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहाँ उसकी माँ ने उसे आज़ाद जना है, ये लोग पैरों में पड़ को लिड़केलते हैं, वह दैड़ते हैं नीचे पड़कर, इस कदर अपने आप को जलील करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मामला है, आपने ये मुआशरा ही बनाया नहीं जहाँ पर ऐसा ट्रीटमेंट हो। नहीं, आदमी को चाहिए, वो पसंद करता है कि जैसे एंट्री होना कहते, एक बड़ी एंट्री, ग्रैंड एंट्री, उसकी तरफ आता हूँ, पहले ये हदीस बताता हूँ, उसके बाद बताता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरते अब जंग के लिए निकले हैं, सब जने को ऊँटा बांट दिए गए। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पार्टनर्स को नहीं बोलो, देखिए कितने खुशकिस्मत पार्टनर्स हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पार्टनर्स, तीन तीन जने रहना, तो इधर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पार्टनर हैं हजरत अली रजी अल्लाह तआला, अली रजी अल्लाह तआला ना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू लुबाबा रजी अल्लाह तआला, तीन जने हुए, हजरत अली और हजरत अबू लुबाबा रजी अल्लाह तआला और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तीन जने। कैसा करने का, अब भी पहले सवार होने का, सवार होकर वहां तक जाने का, भी अगले उतरने का, भी अगले सवार होने का, भी वहां तक जाने का, इस तरह से रोटेट होते रहना, हो इस तरह से रोटेट होते रहना। हजरत अली और हजरत अबू लुबाबा रजी अल्लाह तआला को बहुत गिरान गुजरा, अल्लाह के नबी को उतार चढ़ना, तो अल्लाह अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊंट से उतारना फिर चढ़ना, इस तरह का मामला होने लगा। हजरत अली रजी अल्लाह तआला नो, हम लोगों को ही सुनकर अजीब लग रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उतार कर सवार होने में अल्लाहु अकबर हमारा मामला इस तरह का हो रहा है। वो लोग तो हमारे सरदार थे, उन लोगों का ईमान तो हमारे ईमान का मेयार था, उनको ये बात किस कदर गिरां गुजरी होगी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उतार को अपनी बारी पर चढ़ना। हजरत अली रजी अल्लाह तआला नु मैना, हजरत अबू लुबाबा रजी अल्लाह तआला नु मैना, मैना तू ना करने लगे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उतारने पर वो राजी नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि ये लोग नहीं चाह रहे हैं कि अपनी बारी पर सवार हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा पता है? ये है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुआशरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया था। क्या खूबसूरत मुआशरा कायम किया था अल्लाह के नबी ने। कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मा अंतुमा बि अक्वा मिन्नी अलल मशी। सबसे पहले अल्लाह के नबी ने कहा मा अंतुमा बि अक्वा मिन्नी अलल मशी। अल्लाह के नबी का कन्विंसिंग करने का, कन्विंस करने का स्टाइल देखिए अल्लाह के नबी का, मा अंतुमा बि अक्वा मिन्नी अलल मशी। तुम दोनों क्या समझते हो कि चलने में तुम्हें मेरे से ज्यादा स्ट्रांग है? अल्लाह के नबी ने कहा क्या तुम दोनों ये समझते हो कि चलने में तुम दोनों मुझसे स्ट्रांग हो? तुम लोग दोनों चलने में मुझसे स्ट्रांग नहीं हो। हाँ मैं स्ट्रांगर हूँ, यकीनन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्ट्रांगर हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क्या तुम ये समझते हो कि चलने में तुम मुझसे मजबूत हो? फिर कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मा अंतुमा बि अक्वा मिन्नी अलल मशी वमा अना बि अग्ना मिनकुमा अनिल अजर, और ना ही मैं अजर के मामले में बेनियाज हूं तुम दोनों से ज्यादा। मुझे भी अजर होना ना ही मैं अजर। आप कौन है? कद गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बिहि व मा ताअख्खर, आपके अगले पिछले तमाम गुना माफ। लेकिन अल्लाह के नबी ने क्या कहा, चलने का जो सवाब ज्यादा है, जंग के रास्ते में चलने का, तकलीफ उठाने का जो सवाब ज्यादा है, तुम्हें दोनों जने मुझे ऊंट पर बटा को, ठीक है, वो सवाब खुद लेना चाहते हो, तो मैं भी सवाब के मामले में और अजर के मामले में तुमसे ज्यादा बेनियाज नहीं हूं, कहा अल्लाह के नबी। कितनी कन्विंसिंग बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। ये थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये था वो मुआशरा जहाँ कोई स्पेशल ट्रीटमेंट, कोई इस तरह का मुआशरे के अंदर यानी एक स्पेशल ट्रीटमेंट, एक शख्सियत परस्ती, ये नो बड़े हैं हमारे, इज्जत एहतराम का अपना मामला था। अरे भाई सहाबा काट कर सीने में से दिल निकाल कर रख दें, वो तो अलग बात थी, वो अलग बात है। आज का एक अदना मोमिन भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपने सीने से दिल निकाल कर रख सकता है, ये तो अपनी जगह है, इज्जत और एहतराम का मामला नहीं। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसा मुआशरा बनाया था? मस्जिद नबवी की तामीर का मसला आया, मस्जिद नबवी की तामीर चली सब। आज हम में से मामूली सा कम इल्म, मामूली सा नाकिसुल इल्म कोई मौलवी भी ये पसंद करता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम काम कर रहे हैं। कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यनकुलु लबिन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पत्थर और ईंटें उठाना शुरू कर दिया। अल्लाह के नबी पत्थर उठा रहे हैं, ईंट उठा रहे हैं, ये सोचने की बात है कि नहीं? अल्लाह के नबी पत्थर और ईंट उठाने लगे, सुभानअल्लाह। सहाबा इकराम देखें, सहाबा ने कहा लइन क़ादना वन नबी यू अमल इज़ा कुन्ना फिल अमल मुदल्लल। सहाबा ने कहा हम बैठे रहें, ये क्या कि नबी काम कर रहे हैं, तब तो हम गुमराह हो जाएंगे। सहाबा भी उठे, जो लोग सुस्ती करते हुए बैठे थे वो भी उठे, और उन्होंने भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ काम करना शुरू किया। मालूम ये हुआ कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भांद काम में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ हैं सहाबा इकराम के। क्या मुआशरा, खूबसूरत मुआशरा होगा, क्या खूबसूरत मुआशरा, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर काम कर रहे हैं, क्या बेहतरीन मुआशरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया। इसके अलावा हिजरत के टाइम का आप और एक वाकया सुने रहेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, आपके साथ कौन थे हिजरत में मेन साथी आपके? हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु थे, ठीक है, हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, लोग आपसे मिलने आने लगे। बहुत सारे लोग अल्लाह के नबी को कभी देखे थे नहीं, बैत अकबा में उला और बैत अकबा थानिया में लोगों ने आपको देखा था, ठीक है, बहुत सारे लोगों ने अल्लाह के नबी को नहीं देखा था। बहुत सारे लोग अल्लाह के नबी को आते, जिन लोगों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा, युहय्ये अबा बकरिन, वो लोग समझते थे कि अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु नबी हैं। अल्लाह क्या मामला, देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई हाईलाइटेड, कोई बहुत बड़ी अल्लाह के नबी ने कहा हो कि गद्दी बिछाई जाए, मैं उसके ऊपर तशरीफ रखूंगा, मेरे कपड़े दूसरों से बिल्कुल मुनफरिद हों, अलग मैं कपड़े पहनूं, अलग मेरा पूरा मामला हो, ऐसा नहीं। लोग आकर हजरत सैयदना अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु को नबी समझने लगे। बुखारी शरीफ की हदीस है, कोई कहानी नहीं बता रहा,
बुखारी शरीफ के हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु को लोग क्या समझ रहे हैं? नबी समझ रहे हैं। हत्ता असाबति शम्स, यहां तक के सूरज की किरणें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर पड़ी। तो हत्ता अवल्लला, हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साया किया। साया किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गर्चे वो भी पसंद नहीं है, लेकिन हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने साया किया तो लोगों को पता चला कि ये नबी है, अबू बकर नबी नहीं है, ये नबी है। लोगों को तब मालूम हुआ ये है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात पसंद नहीं थी कि लोग आपके आने पर खड़े हों, आपको ये बात भी पसंद नहीं थी, ठीक है। अल्लाह के नबी ने फरमाया अन यतमत्तल लहु अन्नासु क़ियामन, जिसे ये बात पसंद हो कि लोग उसके आने पर खड़े हों, फलयतबव्वअ मक़ादहु मिनन नार, तो वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। ये अल्लाह के नबी का मामला है साहब, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे पास आज नबी की अदना उम्मतें और शख्सियत परस्ती का जो बाजार गर्म है, एंट्री होना, ग्रैंड एंट्री होना, उनकी आई कहते मौलाना ग्रैंड एंट्री होना, उनकी कैसा एंट्री बोले तो 1 किलोमीटर लोग फूलाने खड़ेरना, फूलाने खड़ेर 1 किलोमीटर वो गुलाब फूला दे रहते हैं, सबको बांटे रहते हैं, उनकी गाड़ी आने वाली कौन है ना? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैसे उम्मती हैं। अल्लाह के नबी हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला देखिए भाई, आपका क्या मामला है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अजीम कोई नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि आपको मकाम महमूद अता किया जाएगा, आपको वसीला अता किया जाएगा। कहा गया कि वसीला क्या है? कहा गया कि आला दरजतिन फिल जन्ना ला यनालुहा इल्ला रजुल वाहिद अर्जु अन अकुना आना। जन्नत का सबसे बड़ा मकाम जो किसी को नहीं मिलेगा, सिर्फ एक इंसान को मिलेगा, अल्लाह की जात से उम्मीद है कि वो मैं हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदु वुल्दी आदम अफजलुल अंबिया वल बशर, आदम के औलाद के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरदार हैं, आपसे बड़ा कोई नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको वो खसाइस दिए जो खसाइस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी नबी को नहीं दिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो कलिमात आपको दिए जो कलिमात किसी नबी को नहीं दिए गए। वो रोब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया गया, जिस रोब को 1 महीने की मसाफत से महसूस किया जा सकता था, ऐसा रोब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मस्जिद को, जमीन को मस्जिद बना दिया गया, आपके लिए मगानिम को, माले गनीमत को हलाल कर दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता फरमाई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबसे बड़े मौजूदे के तौर पर कुरान मजीद को अता फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला क्या मामला है? कल कयामत के दिन सबसे पहले अगर कोई अपनी कब्र से निकलेगा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकलेंगे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शफाअत उज़्मा, शफाअत कुबरा अता फरमाई, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की हुजूर में अल्लाह के नबी कल कयामत के दिन सजदा रेज जब होंगे, ऐसे कलिमात के जरिए अल्लाह के रब्बुल आलमीन की हमद करेंगे, ऐसी हमद करेंगे, ऐसी हमद करेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा इरफा रासक या मोहम्मद, ऐ मोहम्मद अपने सर को उठाइए, सल तुक्ता, मांगिए आपको दिया जाएगा। मांगिए, क्या मांगते हैं आपको दिया जाएगा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम गुनहगारों की शफाअत करेंगे, हम गुनहगारों को लेकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत को जाएंगे, और जन्नत को जाएंगे जन्नत का दरवाजा बंद होगा, अल्लाह के नबी जन्नत को खटखटाएंगे, अंदर से आवाज आएगी मन अंता, कौन है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे मोहम्मद। अल्लाह के नबी हमारे बाद नौजवान साथी जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तकबीर उन्होंने बुलंद की है। देखिए अल्लाह के नबी की मजलिस में इस तरह से हुआ करता था, गरचे हमारे अपने हिंदुस्तान के अंदर जमीयत के अंदर इसे तकल्लुफात में शुमार करके पसंद नहीं किया गया है, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में तकबीर बुलंद हुआ करती थी। बुखारी मुस्लिम की रिवायतें सिलसिले में पेश की जा सकती हैं, लेकिन खैर ये तकल्लुफात हैं, इसके अंदर हमें ज़्यादा नहीं अगर हम पढ़ते हैं तो बेहतर है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूछा जाएगा कौन है, अल्लाह के नबी कहेंगे मोहम्मद, दरवाज़ा खुल जाएगा, जन्नत का दरवाज़ा खुल जाएगा, दरवाजा जन्नत का खुलेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदर से फरिश्ता बोलेगा बीका उमिरतु, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ही के बारे में मुझे हुक्म दिया गया था कि आपसे पहले किसी के लिए जन्नत का दरवाजा ना खोलूं, आपसे पहले किसी के लिए जन्नत का दरवाजा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में दाखिल होंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अव्वल ज़ुमरतिन तलजुल जन्ना, सबसे पहले लोगों को लेकर जब अल्लाह के नबी जन्नत में दाखिल होंगे तो उनकी सूरतें 14वीं रात के चांद के जैसी होंगी, वो थूकते नहीं होंगे, वो नाक से छिनकते नहीं होंगे, उनको बौलो बराज की हाजत नहीं होती होगी, ऐसे लोग ऐसे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको सोने चांदी की कंघियां अता फरमाएगा, उनको कोई गंदगी उनसे नहीं निकलेगी, उनसे सिर्फ पसीना निकलेगा और पसीना भी मुश्क के जैसा मुअत्तर होगा। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी जन्नत के अंदर जाएंगे, सबसे पहले अल्लाह के नबी जाएंगे जन्नत में। इसके अलावा भी आपके कितने फजाइल में बयान करूं, लइन मदहतु मुहम्मदन बिमकालती फकद मदहतु मकालती बिमुहम्मदिन, अगर मैं मेरे बातों से मोहम्मद की तारीफ करने लग जाऊं तो गोया मैं
अपने बातों की तारीफ कर रहा हूं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम इस्तेमाल करके। ये है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक अरबी में एक किताब लिखी गई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, तो पहले पेज पर क्या है, लो मदहतु मुहम्मदन बिमकालती फकद मदहतु मकालती बिमुहम्मदिन। अगर मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस किताब के जरिए तारीफ करता हूं तो दर हकीकत मैं इस किताब की तारीफ कर रहा हूं। ये कहा कहने वाले हैं, ये हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहां पर छोटे मोटे लोग आते हैं, ट्रीटमेंट होना, एंट्री ग्रैंड एंट्री होना, ग्रैंड एंट्री आए तो एक किलोमीटर लोग फूला ले खड़े ना। एक मरतबा मैं कोई आए हैं तो कभी कभी सुनने के लिए क्या तो बोलने वाले हैं, सुना है कि बहुत बड़े आलिम कहलाते हैं वगैरह वगैरह। मैं और हमारे एक और हमारे अताउल्ला मौलाना, हम लोग गए, हम ना फूला दे खड़ा करे सब वहाँ पर। हम लोग गए तो आए और हम लोगों को भी फूला दिए गए, हमने भी फूला ले खड़े। ये अलग बात है कि मैं डाले नहीं, लेकिन फूला दे रहा सामने वाला, आप नहीं देते आप कह रहे हैं तो इसीलिए हम फूला लेकर खड़े हो गए। आए एक पूरा किलोमीटर एंट्री, उसके बाद फूलों को कार को कार का वाइपर भी नहीं चल रहा उसके ऊपर फूलाएं। लोग उस तरह से इतनी तकल्लुफात क्यों क्यों कि अल्लाह के नबी की चार हदीसें याद हैं उस जात की, उस जात का ये मामला है। चार हदीसें याद हैं, चार आयतें आपको याद हैं उस जात की, ठीक है, उनका ये मामला है, उनका ये उसवा है, उनका ये तरीका है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ये पूरा भी बाद में ऐसा ऐसा स्टेज पर पूरे फूलांच फूला फूलांच फूला और हजरत आकर स्टेज पर ऐसे पूरा आंग भर फूलाए हैं। फूला रहे तो यूँ कर लेना, नहीं है ना यूँ कर लेना, टोपी पर फूला ये कर लेना, नहीं वो भी चार जने आए, चार जने आए एक एक सौ किलो के चार जने आकर उन्हें ऐसा पूरा साफ गिफ्ट करो ठीक ये करें। क्या तकल्लुफात हैं, ये क्या दीन हमने इख्तियार किया हुआ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्तनद तरीन रिवायतें मैंने अभी आपके सामने बताई, ये नबी का तरीका है। हमने कौन से तकल्लुफात को इख्तियार कर लिया उम्मत के अंदर, इस चीज़ को बड़ा समझा जा रहा है, लोग सही समझ रहे हैं। ये सारी बातें, ये पाँच हदीसें जो मैंने अभी अल्लाह के नबी के बारे में आपके सामने बताई, अगर वो उम्मतियों को मालूम होती कोई फूल लेकर नहीं खड़ा होता, किसी के बारे में फूल लेकर ना खड़े हों। हमने भी देखा सुभान अल्लाह, जय्यिदुल उलमा जिनको कुतुब सित्ता याद हैं, बुखारी मुस्लिम के हुफाज, कुरान मजीद के हुफाज, बुखारी मुस्लिम के हुफाज, जय्यिद बड़े से बड़े उलमा, बड़े से बड़े उलमा, ग्रैंड एंट्री नहीं साहब उनकी, कब आपको बैठे रहते मालूम नहीं रहता। अल्हम्दुलिल्लाह ये मसलक इन तकल्लुफात से पाक है, इन तकल्लुफात से पाक। बड़े से बड़ा आलिम अल्लामा इब्ने बाज, अल्लामा इब्ने उसैमीन रहिमहुल्लाह, इसके अलावा भी बड़े बड़े, आज भी अरब उलमा में से बड़े बड़े उलमा तारुफ के दो कलिमात ज्यादा बोलने नहीं देते। अना तालिबुल इल्म, वल्लाही अना तालिबुल इल्म, मैं तालिब इल्म हूँ, नहीं मैं एक स्टूडेंट हूँ, मेरे बारे में इस तरह के कलिमात ना अदा किए, इन्ना लिल्लाह पढ़ता, इन्ना लिल्लाह पढ़ता। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी इस तरह के तकल्लुफात से हम लोग पाक हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करेंगे ऐसे तकल्लुफात से हमें दूर रखें, ऐसे तकल्लुफात से, ऐसे फितनों से हमें दूर रखें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मकाम है, ये मर्तबा है, सुभान अल्लाह। ये इस्लाही मुआशरा भी हुआ, शान मुस्तफ़ा भी हो गया, ठीक है। एक और चीज़ है, चलिए मैं आपको कुछ सुनाता हूँ। एक बहुत बड़ा एक ऐतराज़, क्या एतराज़ के अहले हदीस जो हैं सलफ़ी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत नहीं करते, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, ये भी कोई एतराज़ हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मोहब्बत नहीं करते। अच्छा क्यों मोहब्बत नहीं करते साहब, इन्होंने नात नहीं पढ़ते, वो नात इस तरह की बदअकीदगियों से भरी हुई नात इस तरह की नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हम तो तारीफ़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करते हैं, हम लोग नात लिखने वाले हैं, हम लोग नात पढ़ने वाले हैं, लेकिन हमारी नातें इस तरह के गुलू से पाक होती हैं क्योंकि हमें मालूम है किताब और सुन्नत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान भरपूर है। हमें कोई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करने के लिए मौजू मतरूक और मनगढ़ंत रिवायतें लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर तुम्हें नात ही चाहिए, चलिए मैं आपको एक नात सुनाता हूँ, गा कर नहीं सुनाऊंगा वरना आप लोग सो जाएंगे, बस मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नात सुनाता हूँ जो मैंने लिखने की कोशिश की है। आपको एक नात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनाऊँ और देखें कि हम लोग जो अहले हदीस कहलाते हैं हम लोग भी नात लिखते हैं। हमारे बहुत सारे भाई यहाँ पर आए हैं, भाइयों ने बताया कि हमारे बहुत सारे भाई आज आने वाले हैं और उनको मैं बताऊं कि हम लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, बेइंतहा मोहब्बत, हर चीज़ से ज़्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले लोग और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में नात भी लिखने वाले लोग हैं, ठीक है। गरचे चंद बातें आपको इसमें की समझ में ना आए लेकिन सुनते जाएं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें, मोहब्बत के साथ सुने, इंशाल्लाह आज की इस रात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और ज़्यादा बढ़ जाए और ज़्यादा आपकी इत्तबा का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को के मुत्तबे बनने का जज्बा और ज़्यादा हमारे दिलों में बढ़ा हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में
खूबसूरत खूब सीरत जाने मन जाने जमा, और एक भी शेर आपको दलील के बगैर नहीं मिलेगा जी। खूबसूरत खूब सीरत जाने मन जाने जमा, बाद उनके ता कयामत उनसे हम ढूंढें कहाँ। नाजिशो रश्के चमन दोनों जहाँ की आबरू, नाजिशो रश्के चमन दोनों जहाँ की आबरू, माहरू वो नर्म खू ना तुरश रू ना तुंद खू, बुर्दबारो पुरवकारो गम गुसारो मुश्क बार, बुर्दबारो पुरवकारो गम गुसारो मुश्क बार, शानदारो पासदारो जानिसारो इफ्तिखार, जुल्मिनन नाजे चमन शीरी लहन फखरे जमन, पाक मन रोशन जहन शाने सुखन सुथरा बदन, बा कमालो बा जमालो बे मिसालो बे नजीर, आपको रब ने अता उस पर किया खैरे कसीर, आफरीनो शाहिदीनो दूरबीनो महजबी, मुश्फिको मोहसिन और उस पर रहमतन लिल आलमी, बाहया बाहया खैरुल वरा नाजे जहाने रंगोबू, बाहया खैरुल वरा नाजे जहाने रंगोबू, खंदा रू आहिस्ता खू दोनों जहाने सुर्ख रू, आपकी आमद से इंसान फिर से इंसान बन गए, आपकी आमद से इंसान फिर से इंसान बन गए, कुफ्र से ताइब हुए मेयार ईमा बन गए, शर्म खाएं उनसे ये नजमो कमर लालो गोहर, और सलाम उनको करें जिन्नो बशर शजरो हजर, शाफ़िए महशर वही और साकिए कौसर वही, और वही ताजे खलाइक सबसे है बरतर वही, उनकी हर एक बात का हम पर असर ही है जुदा, उनकी हर एक बात का हम पर असर ही है जुदा, बात उनकी सबसे बढ़कर है हमें बादे खुदा, बात उनकी सबसे बढ़कर है हमें बादे खुदा, रहबरो पैगंबरो गमखार मिस्कीनो यतीम, जिक्र ऊंचा उनका उनकी शान है शाने अमीम, वो मोहम्मद उनका हम्माद एक अदना उम्मती, लाख वो आसी है लेकिन वो नहीं है बिदाती। यह है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान जो इस अदना से उम्मती ने मुख्तसरन आपके सामने बयान की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामला है, ये मुआशरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया जहाँ हर किस्म के तकल्लुफात से मुआशरा पाक था, घर कैसा हो। इस तरह से आगे बढ़ते हैं, चंद और बातें आपके सामने मैं बताऊँ इस सिलसिले में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मुआशरा पैदा किया, जो मुआशरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया, उस मुआशरे के रहने वालों के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुनियादी तालीम, ये तालीम यहाँ से लेकर जाए मेरे भाई, ये तालीम आप यहाँ से लेकर जाएंगे। बुनियादी तालीमात में से एक तालीम अकीदे तौहीद के बाद वो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के नाम लेवाओं को मुत्तबीईन को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तालीम दी कि मुआशरे के लिए तुम्हारा वजूद रहमत हो, जहमत नहीं। तुम्हारा वजूद मुआशरे के लिए क्या हो? रहमत हो, जहमत नहीं। मैं इस मुआशरे में रहूंगा, मुझसे किसी को किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचेगा, अगर कुछ पहुंचेगा तो मुझसे सिर्फ फायदा पहुंचेगा, मेरी जबान से फायदा पहुंचेगा, मेरी जात से, मेरी बात से, हर चीज से किसी भी किस्म का कोई नुकसान मुझसे ना पहुंचे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोर टीचिंग्स में से एक टीचिंग है, याद रखें। यहां जितने लोग बैठे हैं सुभान अल्लाह, आज ये हम अहद करके लेकर यहां से जाएं कि मैं हार्मलेस पर्सन फॉर द सोसाइटी, सोसाइटी के लिए कैसा इंसान बनूंगा? हार्मलेस, कॉज एब्सोल्यूटली नो हार्म, दिस शुड बी द पॉलिसी। क्या? कॉज नो हार्म, हमसे मुआशरे को किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा इंशाल्लाह। हम मुआशरे को क्या देने वाले होंगे? फायदा पहुंचाने। मन इस्तता मिनकुम अन यनफअहु फलयफअल, तुम में का कोई अपने भाई को फायदा पहुंचा सकता हो किसी भी तरह से, वो फायदा पहुंचाए। ये तालीम है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे भाई के लिए, मेरे भाई के साथ, अमशी मा अखिल्ली फी हाजतिहि अहब्बु इलैया अन अअतकिफ फी मस्जिदी हादा शहरन, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरे किसी भाई के साथ उसकी मदद के लिए अगर मैं चलता हूं तो मेरे लिए इस मस्जिद में, किस मस्जिद में? मस्जिद नबवी में एक महीना एतकाफ करने से ज्यादा यह बात पसंदीदा होगी। अल्लाह के नबी ने फरमाया एक महीना एतकाफ करने से ज्यादा यह बात पसंद होगी कि मैं मेरे किसी भाई की मदद के लिए उसके साथ जाऊं। वल्लाहु फी औनिल अब्द मा कान अल अब्द फी औनि अखी, अल्लाह उस वक्त तक अपने बंदे की मदद करता है जब तक बंदा उस अपने भाई की मदद करता है। हम लोग वो हो मुआशरे के अंदर, यस, किसी किस्म का नुकसान नहीं। वो मोमिन हो ही नहीं सकता जिसका पड़ोसी उसके शर से, जिसका पड़ोसी मामून ना हो, वो मोमिन हो नहीं सकता। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। ये सुनिए सुन बात आई सभी, बचपन में एलकेजी में मेरे स्टूडेंट्स यहाँ पे बैठे हैं, एलकेजी में यह हदीस पढ़े नहीं आप? पढ़े अली का अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। अब देखो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे डॉक्टर्स बैठे हैं
और बोलते हुए कोई साइंटिफिक चीज़ वगैरह बोलते हुए भी अब जरा झिझक को बोलना पड़ रहा है, इतने पढ़े लिखे लोग जो है हमारे सामने बैठे हैं, सुभान अल्लाह, इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, अल्लाह ताला आपकी उम्रों में बरकत अता फरमाए, आपकी ज़िंदगियों में बरकत अता फरमाए, जब तक आप दुनिया में रहें मुआशरे के लिए नफा बख्श बन के रहें, तौहीद पर कायम रहें, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपसे दीन की खिदमत ले, तौहीद की तरवीज व इशाअत का आपसे इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन तादम हयात खिदमत ले। तो मैं क्या बता रहा था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नफा पहुंचाओ, किसी किस्म का नुकसान है, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान वो है जिसके जबान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज रहे, जबान और हाथ से, एलकेजी में पढ़े सो हदीस है, आज बताइए कि कौन हमारी जबान से महफूज है, हमारी बात से कौन महफूज है, हमारे हाथ से कौन महफूज है, हमारी जात से कौन महफूज है, ये हमारा मामला हो गया है मुआशरे के अंदर, हम गोया कि एक बोझ बन गए। याद रखें दो तीन हदीसें मैं इस सिलसिले में आपको बताऊंगा, मुआशरे के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुआशरे में दो किस्म के लोग होते हैं, कितने किस्म के लोग, दो किस्म के लोग, डिसाइड करके जाइए इस मस्जिद से आज इस रात में कि मुझे इन दोनों में से कौन सी किस्म में शामिल होना है। अल्लाह के नबी ने फरमाया इन्न मिनन्नास मफातीह लिलखैर मगालिका लिश्शर, लोगों में वो लोग भी हैं जो खैर की चाबी हैं और शर का ताला है, और वो लोग भी हैं जो शर की चाबी, शर की चाबी और खैर का ताला है। अल्लाह अकबर, कैसे लोग, वो लोग जो खैर की चाबी है, उनसे क्या खुलता, खैर खुलता, जहां जाते हैं खैर, जहां जाते हैं फायदा, जहां जाते हैं नफा पहुंचता है, वो जहां पहुंचते हैं उनसे नफा पहुंचता है, और वो शर का ताला होते हैं, जहां जाते हैं वहां शर बंद हो जाता है, वो जहां पहुंचते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसी बरकत उस बंदे को दी हुई होती है कि शर नहीं पहुंचता किसी को। हम अल्लाह से दुआ करें कि इन लोगों में अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें शामिल फरमाए। इसके बरक्स ऐसे भी लोग मुआशरे के अंदर हैं जिनको कहा गया कि ये शर की चाबी हैं, जहां जाते हैं शर खोल देते हैं, जहां जाते हैं शर खोल देते हैं और इनके से खैर के ताले बंद हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें कि इन लोगों में हमारा शुमार न करें। फतूबा लिमन जअलल्लाहु मफातीह अलखैर अला यदैह, कहा अल्लाह के नबी ने, उन लोगों के लिए खुशखबरी है कि जिनके हाथों में अल्लाह ने खैर की चाबी अता फरमाई। अल्लाह से दुआ करें कि हम वो लोग बने, मुआशरे में हमारा मामला ये हो। अल्लाहु अकबर। एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हैं, जनाजा जाने लगा, जनाजा गुजरने लगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, देखिए अल्लाह के नबी बुखारी शरीफ की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुस्तरीहुन औ मुस्तराहुन मिनहु, क्या कहा अल्लाह के नबी ने, जनाजा जा रहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मुस्तरीहुन औ मुस्तराहुन मिनहु, ये मुस्तरी है या ये मुस्तराहुन मिनहु है। सहाबा ने कहा ऐ अल्लाह के नबी मुस्तरी और मुस्तराहुन मिनहु क्या होता है, तो आप लोग भी जानना चाहते हैं नहीं, क्या होता है। अल्लाह के नबी ने जनाजे के बारे में फरमाया मुस्तरीहुन और मुस्तराहुन मिनहु, सहाबा ने कहा ऐ अल्लाह के नबी मुस्तरीहुन और मुस्तराहुन मिनहु क्या होता है, अल्लाह के नबी ने फरमाया मुस्तरीह का मतलब या तो ये मुस्तरी है या मुस्तराहुन मिनहु है। अल्लाह के नबी ने कहा मुस्तरीह का मतलब ये है कि आज अगर ये मुस्तरी है तो दुनिया की उलझनों से, दुनिया की परेशानियों से, दुनिया के हम हुज़्न से, दुनिया के गम से, दुनिया की इब्तलाआत से, आजमाइशों से आज ये आराम पा गया, आज ये क्या पा गया, आराम पा गया। अगर ये क्या है, मुस्तरी है, अगर ये मुस्तराहुम मिनहु है तो अल्लाह के नबी ने फरमाया दुनिया इससे आराम पा गई, क्या दुनिया इससे आराम पा गई। तो हम लोग कौन हो, आराम पाने वाले हों या फिर हमारे दुनिया में जाने के बाद लोग कहें कि धरती का बोझ हल्का हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया इससे आराम पाने वाली, मुस्तराहुम मिनहु का मतलब जिससे दुनिया आराम पाए, क्या कहा अल्लाह के नबी ने हदीस में, दुनिया आराम पाए यहां तक के अद्दवाब चौपाए भी जिससे आराम पा जाए, चौपाए चलते चलते कुत्ते को मार छोड़ने का, कुत्ता पुकार ले जाना हो इस तरह जाते जाते कुत्ते को भंडा भाग छोड़ने का, कोई और जानवर है गलीज ही सही, वो बच्चे उसने दे रखे हैं जाकर वहां भंडे फेंकने का, इस तरह के मामले। ये छोटी चीज नहीं है, ये बताता है कि आपके दिल में कैसा, आपके सीने में कैसा दिल है, वो दिल नर्म है क्या नहीं है, एक अच्छी चीज नहीं है। कुत्ता को मारे, जानवरों को सताया, इस तरह का मामले। तो ये जानवर हम भी बोलते हैं आज हम आराम पा गए, ये जमीन का बोझ हल्का हो गया, आराम पा गए। आप देखें कि क्या हमारा मुआशरे में वजूद ऐसा तो नहीं, देखिए सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन, हमें अपने आप को देखना है कि क्या मैं मुआशरे को किसी किस्म का नुकसान मैंने पहुंचाया, किसी एक को तो मैंने क्या नुकसान पहुंचाया है कि कल मेरे जाने के बाद कहीं वो ये ना कहे कि आज अच्छा हुआ, नौजुबिल्ला इस तरह का मामला ना हो, मुस्तरी हूँ मिन हुआ इस तरह का मामला ना हो। एक और हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ की हदीस,
इन शर्र الناس منزلة يوم القيامة من وضعه او تركه الناس اتقاء شره. कल कयामत के दिन अल्लाह के नजदीक सबसे बुरा वो आदमी होगा, कल कयामत के दिन अल्लाह के नजदीक सबसे बुरा वो आदमी होगा जिसे लोगों ने छोड़ दिया था, जिसे लोगों ने वदा कह दिया था, जिसे लोगों ने छोड़ दिया था, इत्तिका अशर ही, उसके शर से बचने के लिए, उसके शर से डर कर लोग उससे दूर भागते थे। ए आया बा ए चलो रे चलो रे चलो रे चलो, आया कहाँ गया वहां परेशान, कहाँ गया वहां पर शर पहुंचाता है, जहां जाता है वहां पर फसाद नहीं, हमारी जात के साथ क्या क्या नफा जुड़ा हो, नफा जुड़ा हो, रहमत हमारे साथ जुड़ी हुई हो और हमारे साथ इस्लाह जुड़ी हो, इस्लाह, हम जहां जाए इस्लाह का काम करें, जहां जाए दो भाइयों को मिलाने का काम करें, आग में घी डालकर दोनों को खत्म करने का काम ना करें, ऐसा हमारा मामला हो, हर जगह इस्लाह, हर जगह इस्लाह का काम ये हो, नफा पहुंचाने का काम हो, किसी किस्म का जरर हमसे लोगों को ना पहुंचे। मैं बहुत ज्यादा गरीब हूं, मेरे पास कोई ऐसा सबब नहीं है, मेरे पास इल्म भी नहीं है, क्या मैं नफा पहुंचाना लोगों को, इस तरह का भी लोगों के दिमाग में सवाल आ सकता है। बाबा भाई मेरे नुकसान मत पहुंचा किसी को, ये इससे बड़ा नफा पहुंचाना तो कोई नहीं है, मुझसे कोई नुकसान ही ना पहुंचे, अगर अगर मेरे पास असबाब नहीं है नफा पहुंचाने का, तो ये मुआशरे के अंदर याद रखें, हम सब लोग मुआशरे के लिए रहमत अगर बन जाएं तो ये सालेह मुआशरे के लिए इस्लाम मुआशरे का एक बहुत बड़ा कदम होगा। इसके अलावा मुआशरे के अंदर अगला पॉइंट रिश्तेदारी याद रखें, सब लोग बैठे हैं आज, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं, लेकर जाइए इसे मेरे लिए, आप सबके लिए, रिश्तेदारी का पास, रिश्तेदारी का लिहाज, क्योंकि मुआशरा, व्हाट मेक्स मुआशरा, व्हाट मेक्स सोसाइटी, रिलेशनशिप्स, ताल्लुकात, रिश्ते, नाते, रिश्तेदारियां, है ना, हमारे कितने मामला अपने रिश्तेदारों के साथ, दोस्तों अहबाब के साथ बिगड़े हुए हैं, बताइए, रिश्तेदारी, अल्लाह अकबर, इतनी अजीब व गरीब, दिल को दहलाने वाली हदीसें बुखारी के अंदर मौजूद है, आप सुने क्या, सुना तो सुनो, इससे पहले भी मैंने दर्स के अंदर ये हदीसें बताई थी आपको, क्या हदीस है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब तमाम लोगों को पैदा कर दिया, सबको जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया, बुखारी शरीफ की हदीस है, गौर से सुनो इसे, सबको जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया तो अख़ज़ अर्रहमु बिहक़्विर रहमान, रिश्तेदारी ने अल्लाह का दामन पकड़ लिया, अल्लाह हू अकबर, अल्लाह ने सबको जब बनाया, रिश्तेदारी ने अल्लाह का दामन पकड़ लिया, कितनी बड़ी चीज़ है अल्लाह का दामन, रिश्तेदारी कैसा दामन पकड़े रहती, रिश्तेदारी को क्या बॉडी है क्या, रिश्तेदारी को क्या जिस्म है, इस तरह के सवाल आ सकते हैं जहन के अंदर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कल कयामत के दिन क्या करना है, मौत, मौत क्या उसे बॉडी है क्या, मौत, मौत भी एक मानवीय चीज़ है, लेकिन वो मेंढे की शक्ल में आने वाली है, मेंढे की शक्ल में आएगी और उसे ज़बह कर दिया जाएगा, तो अल्लाह किसी को भी जिस्म देने पर कादिर है, हमारे आमाल को कल तोला जाने वाला है, तो तोला जाएगा तो फिर आमाल को अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस्म देगा, सूरह बकरा और सूरह आल इमरान परिंदों के गोल के जैसे साये की तरह आएंगे तो अल्लाह उनको भी शक्ल देगा, अल्लाह इस बात पर कादिर है, तो रिश्तेदारी क्या करेगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दामन को रिश्तेदारी पकड़ लेगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा मह अमा तरवीन, मैं चाहती हूं कि ए अल्लाह तेरी पनाह में हूं, तो रिश्तेदारी को अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा अमा तरवीना मऊ वसले की वसलनी वसलनी मऊ वसल की कतानी मन कता की, अल्लाह के औकमा पाल, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा कि क्या तू इस बात को पसंद नहीं करती है रिश्तेदारी कि मैं उससे जुड़ूंगा जो तुझसे जुड़ेगा, मैं उससे कटूंगा जिससे तू कटेगी। अल्लाह, कितनी बड़ी बात, रिश्तेदारी का मामला, हमारे मामलात हमारे रिश्तेदारों के साथ कैसे बिगड़े हुए हैं, कैसे बिगड़े हुए हैं, अल्लाह अकबर। अर्रहीम, रिश्तेदारी को अरबी में क्या बोलते हैं, अर्रहीम, अर्रहीम बोलते रिश्तेदारी, अर्रहीम और अर्रहीम में कितना फर्क है, अर्रहीम और अर्रहीम कौन है, अल्लाह रब्बुल आलमीन, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है कि रहीम, रिश्तेदारी रहमान से मुश्तक है, रहमान के नामों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रिश्तेदारी को बनाया है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन और कहा कि अल अर्रहीम मुअल्लकतुम बिल अर्श, रिश्तेदारी मुअल्लकतुम बिल अर्श, अर्श के नीचे लटकी हुई है, ये भी बुखारी की हदीस है, गौर से सुनिए इस चीज को, अल अर्रहीम मुअल्लकतुम बिल अर्श, रिश्तेदारी अर्श के नीचे लटकी हुई है, तकूलू कह रही है कि मऊ वसलनी वसलहुल्लाह मन कतअनी कतअहुल्लाह, जो मुझसे जुड़ेगा अल्लाह उससे जुड़ेगा, जो मुझसे कटेगा अल्लाह उससे कटेगा, ये रिश्तेदार, ये रिश्तेदारी कह रही है, अर्श के नीचे लटक कर कह रही है। अल्लाह अकबर, आज की इस ताकत में सब लोग यहाँ पर मौजूद हैं, हमारे दिलों में हमारे अपने रिश्तेदार दोस्तों अहबाब के सिलसिले में अगर किसी किस्म की नाराजगी है तो हम उस नाराजगी को दूर करें, उस नाराजगी को दूर करके हम आगे बढ़ें, छोटी मोटी बातें होती हैं, मोस्टली छोटी छोटी मोटी बातें होती हैं,
लेकर हम सालहा साल जी रहे होते हैं, आज जरूरत इस बात की है कि हम उस तमाम की तमाम उन तमाम नाचाकियों को अपने दिल से उठाकर अपने रिश्तेदारों से जाकर गले मिलें। इंशाल्लाह आज की रात की ये बरकत होनी चाहिए, किताब व सुन्नत की ये बरकत होनी चाहिए, अगर हम चाहते हैं कि एक सालेह मुआशरा कायम करें। इस्लाह मुआशरा के लिए ये हमारा सबसे पहला कदम, हमारा कंट्रीब्यूशन, सबसे पहला कदम अल्लाह के लिए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम की खातिर हम अपने रिश्तेदारों से जुड़ेंगे। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। और अब यहाँ बहुत सारे लोगों के दिमाग में एक सवाल उठ रहा, क्या सवाल है बोलो? हमें तो मिलना करें, हमारे रिश्तेदार चाहिए हैं, उन्होंने कट रहे हैं हमारे से, उनका जुल्म है हमारे ऊपर, ठीक है, उन्होंने कट रहे हैं, उन्होंने दूर हो रहे हैं, उनका जुल्म है हमारे ऊपर, हम तो चाहते हैं कि मिले, लेकिन हमारे रिश्तेदार अलग हैं, हमारे रिश्तेदार गलत हैं, इस तरह का मामला है। अरे भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मामले को बहुत ही क्लियर कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैसल वासिलु बिल मुकाफी, वो आदमी जो अच्छाई के बदले रिश्तेदारों के साथ अच्छाई कर रहा हो वो सिला रहमी करने वाला है ही नहीं। अच्छाई के बदले रिश्तेदार अच्छे हैं, मैं भी अच्छा हूं, मैं क्या कमाल कर रहा, मेरे रिश्तेदार मेरे साथ अच्छे हैं, मेरे दोस्त मेरे साथ अच्छे हैं, मैं भी उनके साथ अच्छा हूं, मैंने क्या कमाल किया, बताइए मैंने क्या कमाल किया। अल्लाह के नबी ने फरमाया, वलाकिन्नल वासिला इदा कुतियत रहिमुहु वसला, वासिल वो है, रिश्तेदारी को जोड़ने वाला वो है कि सामने वाला रिश्तेदारी को काटता है तब भी यह रिश्तेदारी को जोड़ने की कोशिश करता है, ये वासिल है। वासिल, हम सब वासिल बने, वासिल रिश्तेदारी को जोड़ने वाले बने, ये वो उन्होंने अच्छे ही सब हमारे, उन्होंने जो जो हमारे साथ अच्छे हैं, थोड़े देने देखो साहब हमारा सीधा है, हमारे साथ जो लोग अच्छे हैं हमें उन साथ अच्छे, हमारे साथ जो लोग खराब है उन्हें क्या रहेगा खराब, हमारा कहाँ खराब देखे उन्हें अभी, इस तरह का हमारा मामला, हाँ इस तरह के डायलॉग्स भी हमारे पास है, नहीं जो लोग हमारे साथ अच्छे उनके से ज्यादा हमें उनके साथ अच्छे, याद रखो क्या है अल्लाह के नबी की ये भी सुन्नत है, जो लोग हमारे साथ अच्छे उनके से ज्यादा हमें उनके साथ अच्छे, अच्छे में कॉम्पिटिशन है, हमारे साथ अच्छे रहेंगे, हाँ अब देखो हमें कैसा अच्छे रहेंगे, डबल अच्छे हैं उनके साथ, ठीक है ये दूसरा, दूसरा कैसा, जो लोग हमारे साथ बुरे हमें उनके साथ अच्छे, जितना चाहे आप उनके साथ अच्छे रहें, ये है असल अलवासिल, इसीलिए अर्श के नीचे लटकी हुई है कौन, रिश्तेदारी लटकी हुई है। साले मुआशरे के लिए रिश्तों की मजबूती बहुत जरूरी है, रिश्तों की मजबूती बहुत जरूरी है, ठीक है, तो इसका ख्याल रखा जाए, रिश्तेदारी का एक मसला है। बहुत सारे पॉइंट्स हैं मेरे जहन में, अब यहाँ पर हम बात को ख़त्म करने की तरफ आ रहे हैं। आखिरी चीज, सवा घंटा हो गया शायद, आखिरी चीज जो इस सिलसिले में बताएंगे वो है शादीशुदा जिंदगी, मियां बीवी का मामला, एक सालेह मुआशरे। अब हमारे लड़के अंदर सबकी नींद जाती, देखो अब हमारा टॉपिक आया, हाँ ठीक है, और यकीनन जरूरी भी है, आप लोगों का ही टॉपिक है, अहम है, आखिरी बात करके यहां से इंशाल्लाह हम बात को खत्म करेंगे। सालेह मुआशरे की बुनियाद मियां बीवी के ताल्लुक पर है, बेहतरीन इज़्दवाजी जिंदगी, बेहतरीन इज़्दवाजी जिंदगी, जिसका मकसद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया क्या, लितस्कुनू इलैहा, अल्लाह की निशानियों में से एक, वमिन आयातिही अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़्वाजन लितस्कुनू इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन वरहमा, अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्ना फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमिन यतफक्करून, अल्लाह ने फरमाया उसकी निशानियों में से है, उसकी निशानियों में से, वमिन आयातिही अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़्वाजा, कि तुम्हारी नफ्स में से, तुम्हारी अपनी जिन्स में से उसने तुम्हारे जोड़े बनाए, लितस्कुनू इलैहा, ताकि शोहर बीवी के पास और बीवी शोहर के पास सुकून हासिल करे। ये बहुत इंपॉर्टेंट, एक सालेह मुआशरे के लिए बीवी अपने शोहर के लिए सुकून का बाइस हो, शोहर अपनी बीवी के लिए सुकून का बाइस हो, याद रखें बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस रिश्ते की बुनियादी चीज सुकून का बाइस हमें होना है। और कहा गया, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना, वो तुम्हारे लिए लिबास है तुम उनके लिए लिबास हो, और ये कुरान मजीद की बहुत बलीग तरीन आयात में से एक है, बहुत बलीग, अल्लाह ने सिर्फ इतना जुमला कह के बहुत बड़ी बात कह दी है। देखो पहली बात तो बलागत बोले तो छोटी बात, लेकिन बहुत गहराई, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना, तुम उनके लिए लिबास हो वो तुम्हारे लिए लिबास हैं। सबसे पहले तो अल्लाह ने फरमाया, ये नहीं कहा कि वो तुम्हारे लिए लिबास जैसी हैं तुम उनके लिए लिबास जैसे हो, पहले तो यहाँ जैसे नहीं है, दो फिगर्स ऑफ स्पीच हैं, 10th स्टैंडर्ड 9th स्टैंडर्ड के बच्चे पढ़ते रहते हैं, सिमिली है और मेटाफर है, सिमिली और मेटाफर, मेटाफर में जैसे कि जैद इज लाइक अ लॉयन, दोनों में फर्क है, जैद इज लाइक अ लॉयन, जैद लॉयन के जैसा, शेर के जैसा है, जैद शेर है, कौन सा मजा है दोनों में, शेर के जैसा है
या जैद शेर है, कितनी बड़ी बात, जैद शेर है। तो अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मियां बीवी आपस में एक दूसरे के लिए लिबास के जैसे हैं, बल्कि अल्लाह ने कहा मियां बीवी आपस में एक दूसरे के लिए लिबास ही लिबास हैं। पहला पॉइंट बताऊं आपको मैं इस सिलसिले में, मियां बीवी के इस रिश्ते को अल्लाह ने लिबास से ताबीर किया। एक छोटा बच्चा रहता, पैदा हुआ था, उसके आंख को कपड़े नहीं रहते, किसे बुरा लगता क्या, ए लंगा है नहीं, सरस इसके इसके जिस्म पर कपड़े नहीं, किसी को बुरा लगता, कोई ऐब की बात है, कोई ऐब की बात नहीं। बच्चा 6 महीने का हुआ उसके जिस्म पर कपड़े नहीं, कोई ऐब की बात है नहीं। 1 साल का हुआ उसके जिस्म पर कपड़े नहीं है, कोई ऐब की बात है नहीं। साल, 1.5 साल, 2 साल का हुआ जिस्म पर कपड़े नहीं, छोटा बच्चा है, कोई सीरियसली नहीं लेता है। बड़ा ये बात मैं कपड़े नहीं पहनूंगा तो, हाँ एक सर्टन एज के बाद कपड़े जरूरी हैं, एक सर्टन एज के बाद बच्चा बिना कपड़ों के जचता नहीं है, वहां पर उसे कपड़े होने चाहिए। यहां पर मियां बीवी के इस रिश्ते को अल्लाह ने क्या कहा, लिबास कह के ये कहा है आफ्टर अ सर्टन एज इफ यू आर लिविंग विदाउट मैरिज आप जच रहे नहीं हैं। एक उम्र के बाद अगर आपकी शादी नहीं हो रही है, लिबास आपने नहीं लिया है, आप नहीं जच रहे, आप नहीं जच रहे। बहुत पॉइंट की बात है, हाँ लिबास कहा, और उस उम्र के आते ही लिबास आ जाना चाहिए हर तरह की। और लिबास, लिबास क्या करता है, हर तरह के मौसम से बचाता है नहीं? सर्दी रहे तो सर्दियों का लिबास, गर्मी रहे तो गर्मियों का लिबास, बारिश रहे तो बारिश का लिबास, है नहीं? मियां बीवी आपस में उस लिबास की तरह हैं। जिंदगी के मुख्तलिफ मौसमों में, गमों के मौसम में, खुशी के मौसम में, उतार चढ़ाव में, अलग अलग मरहलों से मियां बीवी का रिश्ता गुजरता है, तो वो आपस में एक दूसरे के लिए उन परेशानियों और उन मौसमों से बचाने के लिए आपस में एक दूसरे के लिए वो लिबास का काम करते हैं, लिबास बने एक दूसरे से। मसला ये है कि हमारे यहाँ एजुकेशन नहीं है इस मामले में, एजुकेशन नहीं है क्या निकाह के मामले में, लड़के को तालीम नहीं दी गई है, लड़की को तालीम नहीं दी गई है, क्या उसके हुकूक हैं, शोहर के हुकूक बीवी पर क्या है, बीवी के हुकूक शोहर पर क्या है, तालीम नहीं है, कुछ भी हमारे लोगों को मालूम नहीं है। हमें चाहिए कि अपने बच्चों को जो निकाह के बंधन में बंधने वाले हैं उनको बाकायदा किताबें फराहम करें, सही उलमा की किताबें फराहम करें, वहां से वो इस रिश्ते की बारीकियों को, नज़ाकतों को समझें और रोजमर्रा जिंदगी के आने वाले चैलेंजेस को फेस करने के लिए रेडी हों। उसके बरक्स क्या करते हैं हमें मालूम, हमारे पास कहा नहीं। ये देखिए रिश्ता, शादी होने वाला बोले तो शादी का मसला, सपनों की बातें, इन्हें राजकुमार, उन्हें राजकुमारी, हाँ इस तरह की बातें, ये सुनकर बड़े हो रहे हैं हमारे बच्चे, राजकुमार उन्हें राजकुमारी, जिंदगी, जिंदगी कैसी, एक बहुत ही बेहतरीन जिंदगी जिसके अंदर खुशियाँ ही खुशियाँ, जिसके अंदर, ये सुनकर बड़े हो रहे हैं। हाँ शादी हुए बाद, शादी होने के बाद के मामला दूसरे दिन से चैलेंजेस हैं, मसाइल हैं, मुआश का मसला है, पेट का मसला है, कपड़े लत्ते का मसला है, मुआश का, खाने पीने का मसला है, इख्तलाफात हैं, आइली इख्तलाफात हैं, और हमल के मसले हैं, वजह हमल का मसला है, प्रेगनेंसी के, प्रेगनेंसी रिलेटेड इश्यूज का मसला है, बच्चे पैदा होने के बाद उसके मसाइल हैं, उन मराहिल से गुजरना है, बच्चों को बड़ा करना है, उनका इलाज और मुआलजे के मामले हैं, कितने चैलेंजेस से मियां बीवी का एक रिश्ता गुजरता है। नहीं, इनके पास कैसा, ये सुनको इन्हों गए रहते हैं, दूसरे दिन से इख्तलाफ शुरू, ये क्या भी नहीं, इन्हें ना नाच को राजकुमार है, और इन्हें बोलता तू तो राजकुमारी है च नहीं, इस तरह का मामला, ये सुनकर ये लोग बड़े हुए, इस तरह का मामला नहीं होना चाहिए। पूरा इल्म हासिल करें इन चीज़ों को, उन चैलेंजेस के लिए रेडी हो। और मैंने इससे पहले भी बताया मेरे भाइयों को कि मियां बीवी के इस रिश्ते में जब आदमी जाता है, सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताऊं वो क्या है, बहुत खूबसूरत ये रिश्ता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का बनाया हुआ, रोज़ अव्वल में जिस रिश्ते को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानियत की आफरीनिश के लिए बनाया वो ये रिश्ता है, मुकद्दस तरीन रिश्ता, इंसान के लिए सुकून का सबब। पहली बात याद रखें, इंसान अपनी बीवी के अलावा दुनिया में कहीं सुकून तलाश करने ना जाए, याद रखें, बहुत ख़तम, फितना यहीं से शुरू, मियाँ बीवी के पास, बीवी अपने शोहर के पास सुकून तलाश करे, ये दोनों आपस में एक दूसरे के सुकून के बायस हैं। और दूसरी चीज़ याद रखें मेरे भाई, नाजायज़ रिश्तों से बचें इस दौर के अंदर, बिलखसूस जहां पर आपको एक्सेस ग्रांटेड है, जहां पर हर तरह के वसाइल फराहम किए गए हैं, नाजायज रिश्तों से एक आदमी बचे, अपने घर को लाजिम पकड़े, अपनी बीवी को लाजिम पकड़े, अपनी बीवी के पास सुकून तलाश करे, बीवी उसके शोहर के पास सुकून तलाश करे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और शादीशुदा रिश्ते में जैसे ही एक रिश्ता, शादीशुदा रिश्ते में मियां बीवी चले गए, याद रखें एक दूसरे को, बिलखसूस लड़के शोहर अपनी बीवी को भरपूर वक्त दें, एक दूसरे को वक्त दें, समझें एक दूसरे को, वक्त दें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें शादीशुदा जिंदगी से पहले, शादी कर लेने से पहले वक्त दे रहे हैं एक दूसरे को, शादी के बाद नहीं वक्त दे रहे, शादी से पहले वक्त, बहुत फोन आए तो
हाँ बात अब मैं एंगेजमेंट हुई कहते अब बात करने के थे ठीक है अब बात घंटा डेढ़ घंटा बात ये डेढ़ घंटा बात जो शादी से पहले हुए बहुत भारी होता कब जो शादी के बाद डेली बेसिस पर डेढ़ घंटा बात होना डेढ़ मिनट नहीं होती उसके बाद शादी से पहले डेढ़ घंटा बात ना हो शादी के बाद रोज बात करें भाई शादी के बाद तब देखें किस कदर खूबसूरत आपका रिश्ता हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और मेरे नौजवान भाई याद रखें ये भी उन्हीं कहानियों में से उन्हीं शेरों में से एक शेर दो जिस्म एक जान है नी हमें क्या है शादीशुदा जिंदगी में कैसा कहते दो जिस्म कहते एक जान कहते अपनी जिंदगी उसकी जिंदगी बनाने का अपने चॉइसेस उसके चॉइसेस है नी उस मैं मुझे जो पसंद है उसे बहुत पसंद करना हाँ ये कहाँ का जुलूम है बात मुझे जो अच्छा लगता उसे बहुत अच्छा लगना मेरे प्रेफरेंसेस उसके भी वोच रहना मेरे चॉइसेस उससे नहीं इंडिविजुअल्स हैं दो अलग अलग इंडिविजुअल्स हैं दो अलग अलग लोग हैं उसके अलग चॉइसेस हो सकते हैं यू हैव टू रिस्पेक्ट देम आप उसे रिस्पेक्ट करें उसके चॉइसेस उसके प्रेफरेंसेस सब शरीर दायरे में रहते हुए आज़ादी हो एक दूसरे के लिए सब इंडिविजुअलिटी को रिस्पेक्ट करें नहीं बिल्कुल थोपा जाता है मुआशरा इसीलिए हमें चाहिए कि एक दूसरे को इज्जत करें और इस्लामी वल्लाति तखाफून नुशूज़हुन फ़ऐज़ूहुन कभी इस तरह के नाचाकियाँ अगर मियाँ बीवी के रिश्ते में हो जाती हैं तो ज़रूरत इस बात की है कि बीवी को शोहर क्या करे बीवी शोहर को नसीहत करे कुरान कहता है कि उसे नसीहत की जाए वल्लाति तखाफून नुशूज़हुन फ़ऐज़ूहुन वहजुरूहुन फ़िल मवाज़िअ बाद में बिस्तर अलग करके अपनी नाराज़गी का इजहार करे इस तरह से ये सारे मामलात हैं और बीवी के लिए तो इस्लाम ने बहुत प्यारी तालीमात दी हैं बेहतरीन औरत कौन है बेहतरीन अल्लाह के नबी से पूछा गया बेहतरीन औरत कौन है अल्लाह के नबी ने फरमाया तसुर्रुहु इदा नज़र तुतीहु इदा अमर वो औरत सबसे बेहतरीन औरत है जब उसका शोहर उसे देखे तो खुश हो जाए जब उसका शोहर उससे देखे तो खुश हो जाए और जब उसका शोहर उसे कोई हुक्म दे तो वो हुक्म फौरन बजा लाए ऐसी औरत सबसे बेहतरीन औरत है और अपने शोहर के माल के मामले में और अपने शोहर के औलाद के मामले में घर के मामले में अपने शोहर की नापसंदीदगी का कोई काम ना करे ये औरत बेहतरीन औरत है बेहतरीन औरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा ईद की नमाज देखो हमारी ईद उल फितर आ रही है सुभान अल्लाह ईद उल फितर की नमाज के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या माशरन निसा तसद्दकना ए औरतों की जमात सदका किया करो बहुत ज्यादा सदका करो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने जहन्नम के अंदर सबसे ज्यादा औरतों को देखा है अक्सर अहलिन्नार जन्नत में सबसे जहन्नम में सबसे ज्यादा औरतों को देखा औरतें अल्लाह के नबी के पास आई और कहने लगी वह भी मदा लिखा या रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल ऐसा क्यों कि औरतें बकसरत जहन्नम में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तकफुरनल अशीर व तकफुरनल लअन तुम लोग अपने शोहरों की बहुत ज्यादा नाशुक्री करती हो अपने शोहरों की नाशुक्री करती हो और बहुत ज्यादा लानतान करती हो बहुत ज्यादा मुंह को आए सो लानतान औरतों की जबान पर देखें आप लानतान बहुत ज्यादा मलामतें बहुत ज्यादा लानत का मामला बहुत ज्यादा और तकफुरनल अशीर अपने शोहर की बहुत ज्यादा नाशुक्री होती है औरतों के अंदर ये चीज ईद खुशियां लेकर आना लेकिन ईद घरों में प्रॉब्लम लेकर आती क्योंकि जितना ये शोहर दे रहा है उस पर शुक्रगुजारी का जज्बा नहीं है औरत को जितना दे रहा है उतना कम लग रहा है जितना अपने उसी कमाई के अंदर एडजस्ट करके ज्यादा से ज्यादा करने की एक आदमी कोशिश करता रहता है लेकिन औरत को वो नहीं चलता वो अपने शोहर का क्या करेगी ना शुक्री करेगी ईद जहां पर खुशियों का सबब होना चाहिए थी वहां घर के अंदर लड़ाई और झगड़े का बाइस इख्तलाफ का बाइस बन बैठी इस तरह का मामला औरतों का मामला हो रहा है लेकिन हमें चाहिए कि हम अपनी आयली जिंदगी को अपनी खानदानी जिंदगी को इस्लामिक लाइंस पर लाएं मुआशरे की इस्लाह के लिए बहुत जरूरी है कि मियां बीवी का ताल्लुक आपस में इस्लामी हो और इसके अलावा भी घरों के अंदर जो बड़े हैं घरों के मैं इस पोजीशन पर तो नहीं हूं कि बड़ों के बारे में कुछ कह सकूं लेकिन किताब सुन्नत की बात कर रहा हूं अल्लाह के नबी की पूरी जिंदगी जहां पर आप पढ़ेंगे आप देखेंगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी भी आप कंट्रोलिंग नेचर के नहीं थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को शरीयत के दायरे में रहते हुए आजादी दी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को शरीयत के दायरे में रहते हुए आजादी दी है यहां तक के हजरत अब्दुल रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब तरीन और करीब तरीन सहाबी में से हैं अशर मुबशरा में से हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी शादी की खबर नहीं देते शादी की खबर नहीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जिस्म के ऊपर वो खुशबू के निशान देखे अल्लाह के नबी ने पूछा ये क्या है तो उन्होंने कहा कि मैंने शादी की है अल्लाह के नबी हमारे पास दावत नहीं बोले गए तो हमारे पास दावत नहीं बोलोगे देखो तुम्हें एक बार किस तरह का मामले हो जाते हैं किस तरह मामला बिगड़ जाते हैं दावत बहुत बड़ा इशू है हमारे पास दावत बिसर को नहीं बोले तो खलास
बहुत बड़े मसले हैं दावत के, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबी खास, कोई दूर के सहाबी ऐसे नहीं, बहुत करीब तरीन सहाबी हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ अपनी शादी का शादी के बारे में बताते नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अल्लाह ताला तुम्हें बरकत दे, औलिम वलो बिशातिन, तुम वलीमा करो चाहे एक बकरी का ही वलीमा क्यों ना हो, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु को कहा। तो ये आज़ादी थी घरों के अंदर अपने बेटे को, अपने बहू का जो मामला है बहुत सारे लोग मिसहैंडल करते हैं, बहुत सारे नौजवान इस सिलसिले में शिकायत भी करते रहते हैं। देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आपके बेटे की बीवी यानी आपकी बहू आपके बेटे की फरमाबरदार रहे और आपका बेटा आपस में अपनी बहू यानी उसकी बीवी के साथ सुख से रहे और अच्छी ज़िंदगी गुजारे, तो आपको खुद चाहिए कि अपने घर के अंदर अपने बेटे की इज्जत करें, घर के अंदर बेटे की इज्जत करो, उसकी बीवी के सामने उसे डांटो नहीं, उसकी बीवी के सामने उसकी इज्जत की धज्जियां मत उड़ाओ, इस तरह के मामले बीवी के सामने, उसका बच्चा है 2 साल का 3 साल का बच्चा है लेकिन उसके बाप की कोई इज्जत नहीं है, दादा जो है कोई इज्जत उसके बाप की नहीं करते हैं उसके सामने। अगर हाँ ठीक है भाई आपका बेटा है आप पर आपका हक है, लेकिन उसका एक तरीका होता है, उसकी बीवी की गैर मौजूदगी में उसके बच्चे की गैर मौजूदगी में उसकी इस्लाह होनी चाहिए। अगर वो गलती पर है, बसा औकात तो आदमी गलती पर भी नहीं होता, लेकिन बीवी के सामने बच्चे के सामने उसके इज्जत की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। किस तरह से वो बच्चा अपने बाप का फरमाबरदार होगा, किस तरह से वो बीवी अपने शौहर की फरमाबरदार होगी जिसकी इज्जत उसका बाप उसकी इज्जत नहीं करता है। इस तरह के मामले हमारे माशरे में हैं क्या नहीं है, कंट्रोलिंग नेचर है क्या नहीं है। शरीयत की हुदूद में रहकर मियां बीवी अगर कुछ आज़ादी चाह रहे हैं शरीयत के दायरे में, बार बार रिपीट कर रहा हूं मैं, आज़ादी ऐसा से नहीं, शरीयत के दायरे में रहते हुए अगर आज़ादी मियां बीवी तलब कर रहे हैं घरों के अंदर, उन्हें वो आज़ादी दे दी जानी चाहिए। नहीं बड़ों को नहीं, ये नहीं करना वो नहीं करना, ये नहीं करना वो नहीं करना, ये नहीं करना क्या तो करना, सारी चीज़ें अल्लाह के रसूल ने नहीं रोका, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो चीज़ें करने से नहीं रोका, लेकिन घर के बड़े उन चीज़ों को करने से रोकते हैं, घर के अंदर एक तनाव का माहौल सा बन जाता है। इस्लाह मुआशरा के लिए बेहतरीन मिसाल यानी एक बेहतरीन मुआशरे के लिए इन सारी चीज़ों के ऊपर गौर करना पड़ेगा बड़ों को। तो ये एक अहम चीज़ है इस्लाह मुआशरा के अंदर, मियाँ बीवी के आपसी ताल्लुकात, घरों का मामला बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ नज़र आता है, इसे हमें जो है ठीक करने की ज़रूरत है। इसके अलावा आखिरी जो बात इस सिलसिले में है वो ये कि हम लोगों से बेनियाज हो जाएं, लोगों से बेनियाज। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोर टीचिंग क्या है, ला तसअलुन्नास शैअन, लोगों से कुछ मत पूछो, लोगों से मोहब्बत करो, आपस में एक दूसरे से तो मोहब्बत के साथ रहो, लेकिन किसी को कुछ मांगो नहीं, किसी को कुछ मांगो नहीं। हाँ अगर मदद की बहुत ज़्यादा ज़रूरत आज पड़ी है तो तुम मांग सकते हो, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से ये बैत ली, बैत लेते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला तसअलुन्नास शैअन, लोगों से कुछ मत मांगा करो, मांगने वाले ना बनो, अगर तुम मांगने वाले बनोगे तो मुआशरे के अंदर अपनी इज्जत खो बैठोगे। इज्जुल मुस्लिम फिल इस्तिग्नाई अनिन्नास, एक मोमिन की इज्जत लोगों से बेनियाजी में है। याद रखें हम लोग लोगों से बेनियाज, लोगों से मदद नहीं, ए ठहर जरा फोन लगा तुम ठहर जरा, किसी को उन्हों बचाने इन्हों बचाने काम करा लेने वाला है, कहीं को भाई किसी से अपना काम क्यों करा लेने का, हाँ जाइए प्रॉपर चैनल के थ्रू जाइए काम कीजिए, एक पैसा दो पैसे ज़्यादा जाएंगे, ए उन्हों बहुत खास मेरे इन्हों बहुत खास मेरे, लोगों को बोलकर अपनी इज्जत नफ्स ये करके उसे अपने मेरा काम करो कर बोलने वाला है। लोगों से कुछ मत मांगो, इस्तिग्ना अनिन्नास, लोगों से कुछ मत मांगो, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका। यहाँ तक के मुस्लिम शरीफ की हदीस है, सहाबा इकराम घोड़े पर बैठते थे, ऐसा घोड़े पर बैठते बैठते घोड़े पर बैठे, कोड़ा हाथ में कोड़ा आता नहीं घोड़े पर चाबुक, कोड़ा अगर नीचे गिर जाता वहाँ कोई है वो कोड़ा दे सकता है, सहाबा उसे मांगते थे नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, सहाबा उसे मांगते थे नहीं, यनालुहु इयाहु, उतरते थे और कोड़ा खुद लेते थे, लेकर फिर घोड़े पर चढ़ते थे, सहाबा किसी को नहीं, मेरे ताकत में है ये चीज़ मैं कर सकता हूँ, खुद कर सकता हूँ, मैं किसी को मांगू नहीं, मेरी इज्जत इसी में है। मुआशरे के अंदर अगर हम चाहते हैं कि बाइज्जत ज़िंदगी गुजारें, हमें मुस्तगनी होना पड़ेगा, क्या होना पड़ेगा, लोगों से मुस्तगनी हो जाएं, लोगों से डिपेंडेंट नहीं, लोगों से मदद लेने वाले नहीं बने, ये बहुत इंपॉर्टेंट। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अजमी एक सहाबी आए अल्लाह के नबी के पास, आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नसीहत तलब की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अजमी इल्यास अम्मा फी ऐदिन्नास, तुम लोगों के हाथ में जो कुछ है उससे बेनियाज हो जाओ, लोगों से बेनियाज हो जाओ, मोहब्बत अपनी जगह, उल्फत अपनी जगह, राफत रहमत सब अपनी जगह, दोस्ती अपनी जगह, रिश्तेदारी अपनी जगह, सब अपनी जगह, लेकिन मैं मांगने वाला ना बनूं, डिपेंड ना रहूं लोगों के ऊपर, मुस्तगनी हो जाऊं, अगर मैं डिपेंड किसी के ऊपर हूं तो अल्लाह के ऊपर, मोहताज किसी को हूं तो अल्लाह का, लोगों का मोहताज ना बने, लोगों का मोहताज ना बने, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की टीचिंग है, बहुत इंपॉर्टेंट टीचिंग। मनिल तमसा रिज़ल्लाहि बिसख़तिन्नास,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन इल्तमस रिज़ाल्लाहि बिसख्तिन्नास वकलहुल्लाहु इलन्नास, जो लोगों की रजा चाहता है, जो लोगों को खुश करना चाहता है, चाहे अल्लाह ही नाराज क्यों ना हो, अल्लाह कल कयामत के दिन उसे लोगों ही के सुपुर्द कर देगा, दुनिया में भी उसे लोगों के सुपुर्द कर देगा, उसके सारे मामलात लोग ही हैंडल करेंगे। लोग जब मामलात हैंडल करने पर आते हैं मेरे भाई, कहीं का नहीं छोड़ते, याद रखें। इसीलिए हमारे मामलात किसके हाथ में जाने चाहिए? अल्लाह के हाथ में जाने चाहिए, लोगों के हाथ में अपने मामलात ना दें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया हाँ, जो अल्लाह की रजा का तालिब है, चाहे लोग नाराज ही क्यों ना हो जाएं, अल्लाह ताला लोगों की तरफ से पहुंचने वाली तमाम अजियतों के लिए उससे काफी है, अल्लाह ताला उसकी तरफ से काफी है। कभी लोगों की तरफ से किसी किस्म की अजियत वो बंदे को पहुंचने नहीं देगा, क्योंकि ये बंदा अल्लाह की रजा का तालिब है, और लोग चाहे नाराज होते हैं या ना होते हैं, उसका ये मामला है। तो खैर, बातें लंबी हो गई, और भी इस सिलसिले में बहुत सारी बातें की जा सकती हैं, लेकिन यहाँ पर हम अपने बातों को रोकते हैं। इस्लाह मुआशरा के सिलसिले में चंद बातें चीदा चीदा तौर पर मेरे जहन में आती गईं। इस्लाह अकाइद है, घर की इस्लाह है, शादीशुदा रिश्ते की इस्लाह है, घरेलू मामलात की इस्लाह है, और रिश्तेदारों के साथ हमारे मामलात का ये है, और इसी तरह से मुआशरे के अंदर जो तकल्लुफात हैं, मुआशरे के अंदर जो शख्सियत परस्ती है, ये सारे मामलात हमारे बिगड़े हुए हैं। हमें चाहिए कि हम एक सालेह मुआशरा कायम करने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर भरपूर अमल करें। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, कहने और सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिलहमदिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद वालिही वसहबिही वसल्लम तस्लीमन कसीरा।